health related concepts amongst the parents regarding taking care of their own children. So probably we are like minded people and we are working on the same path. So साथ में चलना है सर, मंजिल भी एक है तो मिलना जुलना तो रहेगा सर. बहुत ही सुंदर बात कही आपने. जी सर, हम लोग संडे मॉर्निंग अपनी लेके यहाँ पे बैठे हैं उनके साथ. That itself suggests a lot, right? So I appreciate your efforts. More than us, I must say that all my wonderful team members, they are the ones who are always willing to do walk that extra mile, which we call it. Never say die attitude. That's the only thing which they always reflect, and they believe in only one thing: anything for our children. And that's how our parents are there. I was amazed to know that even on this Sunday morning, more than 250 of our parents have registered and they are joining. In fact, it is 290 now. It's almost swelling to 300. Wonderful. Super. That's great. I think that it itself shows the dedication of your school team, because it must have been a relationship for past 7 years with them, right? So they have created a trust with your school team that these people, when they come up with something, it's worth listening to or something like that. It's good to hear it from you in presence of the creator, who is our director, Mr. Ashok Pandey, Dr. Ashok Pandey, sir. So he has invested so much in this team for so many years, and that is what is bearing the fruits. It always pays. It always pays, sir. It's 11 o'clock, and with your permission, should we begin? Yeah, actually, I would like to, because anytime an emergency come, and sometimes, you know, with doctors, this is the worst part of our life. I was waiting for Hasmukh Bhai and Venu Ji to join also. I guess they are also shortly joining us, and we can start then. Yes, sir. Venu Ji is here, I think. I can hear him. Yeah. Yes. Namaskar, Venu sir. Namaste, Dr. Sushma. Namaste, sir. Very nice. Very happy to see you, sir. Yeah. After quite some time. After quite some time. Yeah. Venu ji, namaste. Namaste, Pandey ji. So, welcome Venu ji, and Hasmukh bhai ne bola tha mujhe wo bhi join karenge 11 baje tak. I'm just waiting for him also to join. Hasmukh bhai is very punctual about his timing. He will join, I think. Right. He said, I will be there. Don't worry. Aap program shuru kijiyega. Main wahan rahunga zarur. Sunita ma'am, I think we can start now because all our parents are here. And Hasmukh bhai, jab aate hain beech mein, toh we'll just say hello to him. So, with your permission, sir, may I request Manju ma'am to just start the proceedings? Yes, ma'am. A very good morning and warm welcome to our esteemed resource person, Dr. Sushma P. Desai, respected guest, Mr. Venugopal, Director Elkhorn Group of Schools, Mr. Ashok Kumar Pandey, Principal Elkhorn International School, Mr. Sanjay Yadav, Headmistress, Ms. Sunita Rajiv, dear colleagues and all parents who have joined this parenting session. I believe we all parents want to be the best parents for our children. But there are often conflicting advice on how to raise our kids who are confident, happy, and successful. Dear parents, in this practice, with our ethos of being very supportive and lending a helping hand in raising good, conscious, moral, and successful children with a sense of civic responsibility, in today's challenging times, it is not very easy, yet also not impossible. We are here once again to strengthen this bond further. Rearing children effectively needs knowledge and skills to communicate wisely with them. Dear parents, every positive interaction with the children will contribute to their self-esteem, confidence, adaptability, their overall success and well-being. This is the first parenting session of this year, 2021. And now, may I invite our esteemed principal, sir, for his opening remarks and welcoming the gathering. Sir. Thank you, Manju ji. Thank you so much. So good morning, everyone. Good morning, dear parents. I'm overwhelmed to see such wonderful response. And just for the benefit of our guests, I must say that in this period of over more than a year, if Elkhorn family has been able to
touch and make a difference in the lives of our children. That has only been possible because of the wonderful support of these parents. पहले जो हमारी जर्नी होती थी उसमें इट वॉज लाइक द टीचर्स वर प्लेइंग द रोल्स ऑफ पेरेंट्स दैट वॉज अ कॉमन सेइंग बट ओवर दिस पर्टिकुलर पीरियड द रोल्स हैव रिवर्स्ड एंड पेरेंट्स हैव प्लेड द रोल्स ऑफ टीचर्स सो आई वॉन्ट टू कॉम्प्लीमेंट देम फॉर देयर वंडरफुल रोल एंड इन ऑर्डर टू एनहेंस देयर पेरेंटिंग स्किल इन ऑर्डर टू सपोर्ट देम एंड इन ऑर्डर टू hand hold for making and creating a better future for our children we have esteemed Dr. Sushma Desai who of course is great to associate with us and we welcome you ma'am I also would like to take this opportunity as I mentioned it in my opening remark that if our family has been able to nurture and take this journey forward it is because of the strong foundation and the mentoring which has been provided by our director Dr. Ashok Pandey so I compliment and welcome sir also for this session and of course my dear friend philosopher and guide whom as Dr. Sushma was saying like minded people so we met Venu ji who has been training and supporting people from various age group as well as from diverse background more than 25,000 people for their motivation and positive reinforcement so a very noble soul who is there to support and who has always been available in fact I just connected with him this morning and I said Venu ji 11 baje aapko available hona and he said Sanjay anytime I'm always there for Alcon so we have such wonderful bond with him and जो पेरेंटिंग फॉर पीस से एसोसिएशन हमारा हुआ है जो इंट्रोडक्शन हुआ है वो वेणु जी ने ही करवाया था एंड आई एक्नॉलेज द प्रेजेंस ऑफ हसमुख भाई पटेल हु इज द फ्रंट रनर एंड हु हैज बीन ब्रिंगिंग पीपल लाइक माइंडेड पीपल ऑन फोरफ्रंट एंड मेकिंग देम हेल्प पेरेंट्स एंड एसोसिएट विद पेरेंट्स I would also like to acknowledge the presence of Mr. Ramkrishna Murthy. I had a brief interaction with quite a few people and as it is mentioned that this is the first of our session, but we'll gradually keep conducting these sessions and I'm sure that these are going to add values. So I'm not going to come much in the way of our parents and Dr. Sushma and I would leave the stage open to her and let's proceed further. So once again, welcoming everyone. Thank you for your time. Thank you, sir. Thank you for those very relevant and inspirational words. Now, with immense pleasure, I take this opportunity to introduce our resource person, Dr. Sushma P. Desai, who shall be guiding and providing you all with a roadmap for raising children effectively in these challenging times. She shall be offering suggestions, strategies, and techniques to help you all learn how to solve their problems, help making decisions, and develop their self-esteem. Dr. Sushma P. Desai, MD-DCH, is a practicing pediatrician and an adolescent health expert. She has been the founder president of Adolescent Health Academy at Surat and has also been the president of Surat Pediatric Association. She has also been the scientific module contributor for various projects like DIET 2016, MKU Mental Health Module 2018, Awesome AYA 2020, IATPH Adolescent Counseling 2020, to mention some of them. She is the National Joint Coordinator of Awesome AYA and National Ambassador of Adolescent Health 2018 and ACE 10/10. Now, may I request you, ma'am, to take over and enlighten the parents. Thank you, First of all, I thank for the kind words of introduction. And my another introduction is we have been associated with Hasmukh Bhai for the mission called Parenting for Peace. And our mission is to try to inculcate certain scientific ideas regarding parenting amongst the parents, stakeholders, as well as amongst the children themselves, how to take care of them. So with that note, I sincerely thank Sanjay ji, Sunita ji for giving me this chance to interact with you all over there. We all are, as I was talking to Sanjay ji, we all are sailing in the same boat. All of us has the same similar goal to inculcate the best sanskar
to offer our best skills to rear them to our dear children and bring them up to become the most potential and most resourceful citizens, future citizens, I would like to say. Should I share my screen? How can I? Yes, ma'am. Yeah. Okay. Something went wrong. Ma'am, it's shared, ma'am. It's shared. You need to go to. Okay. Is it visible? It was visible, ma'am. And you need to just click on the PowerPoint. Yeah. Yes, ma'am. Click on the PowerPoint. Should I do it once again? Just click on the up arrow, ma'am, and after that you click on the PowerPoint. Up arrow. And desk, okay. Go and, to desktop. Yeah. And then click on the PowerPoint. Edit that? Yes, ma'am. From the bottom, just click on the PowerPoint, ma'am. Yeah, I did that. Just once more, ma'am. A little more. It's your screen which we are seeing and just clicking on the PowerPoint. Yes, ma'am. True, but I had it. It's visible now. It is visible? Yes, ma'am. We saw the slide, the first slide we could see. This one? Yes, that's right. Is it visible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yeah. So you can play. Should I go ahead? Yeah, please. Should I go ahead? Yes, please go ahead, ma'am. Yes, ma'am. Okay, great, great, great. So very good morning once again. And as I had discussed with Sunita ji, I will be, you know, speaking mixed Hindi-English so that we can interact well. My idea of today's talk is to inculcate certain concept regarding adolescent parenting. The adolescent parenting is such a vast subject, it takes days and probably months to completely discuss it, and still we may not be able to, you know, cover all the areas of it, but I'll definitely try to give some concept based on which we can rear our teen in a little better way. I'm sure I'm audible. Am I audible? Yes, ma'am. Absolutely. Okay. The title is great. Parenting is beautiful usage of the word. Yeah. So that is what I'm very much passionate about teenagers. And I have worked for past, I think, 21 years and more than that, because for past 21 years, my child had entered into adolescence. Now she's a grown-up woman. But since then, this passion has started coming up to my mind. Before we start this presentation, I'll give you some scene, you know, which we encounter in our everyday life. है ना? एक हम जैसे घर से निकले हैं, अभी हमें कुछ 5-6 किलोमीटर दूर जाना है, ठीक है? अब हम जो रूटीन रास्ते से हर रोज जा रहे थे, वही रास्ते से जाना है ना? और हमारा टारगेट है कि भाई 15-20 मिनट में हम पहुंच जाएंगे, ठीक है? अब थोड़े से आगे जाते हैं, उसमें कुछ रोड का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, वहां बोर्ड लिखा है द वॉक इन प्रोग्रेस, डाइवर्जन दिया है, हम डाइवर्जन लेते हैं, थोड़ा आगे जाते हैं, वहां देखते हैं कि बड़ा सा खड्डा है, वी आर नॉट एबल टू क्रॉस इट ऑफ कोर्स, वी टेक अनदर डाइवर्जन, थोड़ा आगे जाते हैं, अब वहां तो जो है वो बिकॉज दिस इज अ न्यू रूट फॉर यू, तो वहां आगे जाके देखते हैं हम कि वहां तो फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है, अब यहाँ पे डाइवर्जन लेना पड़ता है. तो एडोलेसेंट पेरेंटिंग इज जस्ट लाइक दिस, वी स्टार्ट अवर जर्नी एज अ पेरेंट. हमें लगता है कि भाई पिछले 10 साल से हमने जो ये बच्चे के साथ पेरेंटिंग किया, वही हमको करना है, इसमें क्या बड़ी बात है, वही रोड हमें लेना है. और हम जब ये रोड लेते हैं,
तो हमें लगता है कि देर आर मैनी मैनी डाइवर्जेंस बिकॉज द वर्क इज इन प्रोग्रेस. सो दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू फेस थ्रू आउट द एडोलेसेंस. एंड वॉट इज एडोलेसेंस एज सच, यू नो, हमारी जिंदगी का जो सेकंड डिकेड है ना, 10 साल से लेके 20 साल तक का अप्रोक्सीमेटली, ये सेकंड डिकेड जो है उसे एडोलेसेंस कहते हैं. व्हाई इट इज यूनिक, आई टेल यू, दिस इज द फेज वेयर जो कुदरत है ना, वो एक छोटे बच्चे को एकदम धीरे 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 लेकिन शॉर्ट पीरियड में तैयार करती है. क्या करने के लिए? एडल्ट बनने के लिए. आप समझ सकते हैं, छोटा वाला बच्चा जिसकी दुनिया क्या है, छोटा सा उसका घर, या फिर बहुत ज्यादा ज्यादा तो 2-3 फ्रेंड्स, या फिर उसकी स्कूल की टीचर वगैरह, उससे ज्यादा उसको नहीं है, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है ज्यादा, वो उसकी थिंकिंग कैपेसिटी भी नहीं है आगे थिंक करने की. अब क्या है, अभी क्या है, एक एडल्ट जो टोटली इंडिपेंडेंट है, उसे इंडिपेंडेंटली फंक्शन करना पड़ता है. अगर 23-24 साल का आपका बेटा आपके पास आएगा छोटी छोटी बात लेके, प्रॉब्लम लेके, आप उसको क्या बोलोगे? अरे यार इतना बड़ा हो गया, ये भी मेरे को, मुझे आपको बताना पड़ेगा क्या? इतना भी आप नहीं समझ सकते. सो ही हैज टू बिकम इंडिपेंडेंट, ही हैज टू बिकम फंक्शनली इंडिपेंडेंट. उसे अपना फैमिली रेडी करना है, उसे बच्चे पैदा करने हैं, उसे अपना नॉट ओनली इन हिज ओन फैमिली, ही हैज टू एस्टैब्लिश हिमसेल्फ इन द सोसाइटी, इन द कंट्री. एंड नाउ वी ऑल आर ग्लोबल सिटीजंस, वी नो दुनिया बहुत बड़ी हो गई है और छोटी भी हो गई है. So the perspective of our thinking has widened like anything, right? So he has to establish himself in this world. So ये सब changes जो है वो सिर्फ ये 10 साल में होते हैं. ये 10 साल जो है वो है transient period, छोटा वाला, लेकिन जो changes होते हैं वो permanent रहेंगे. वो changes के impression बाकी के 80 साल हमारी जिंदगी जीने में हमें मदद करेगी. आप अगर अपनी लाइफ में भी सोचेंगे तो आपने वो पीरियड में जो भी सीखा, वो पीरियड में जो भी इंकल्केट किया, जो भी आपने समझा, तो वो चीजों के ऊपर आज आप काम कर रहे हैं. ग्रेजुअली द लर्निंग कैपेसिटी रिड्यूसेस एज वी बिकम एडल्ट. अगर हम ये पीरियड का इंपॉर्टेंस समझे तो सबसे बड़ी बात यह है कि कुछ चीजें सिर्फ ये पीरियड में होती है. जैसे फर्स्ट, मैं तो डॉक्टर हूं तो पहले मैं साइंस की बात करूंगी, हेल्थ की बात करूंगी. तो फिजिकल ग्रोथ जो है, दिस इज द लास्ट स्टेज ऑफ फिजिकल ग्रोथ. उसके बाद फिजिकल ग्रोथ कभी नहीं होगा. अंदर की इंटरनल ऑर्गन्स है, दिस इज द लास्ट चांस टू ग्रो. इसके बाद कोई ग्रोथ नहीं होगा, ठीक है. रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, सेक्सुअल ऑर्गन्स, वो जन्म से होते हैं हमारे पास, लेकिन वो फंक्शनल नहीं होते. वो फंक्शनिंग कैपेसिटी जो है, जिसे हम कहते हैं चाइल्ड बेयरिंग कैपेसिटी, वो अभी आती है, उसके बाद कभी नहीं आती, ठीक है. तो ये पीरियड कितना क्रूशियल है आप समझ सकते हैं. वो फिजिकल ग्रोथ की बात रही, मैं मेंटल और साइकोसोशल ग्रोथ की बात करूंगी. दिस इज द पीरियड विच इज हाईली हाईली सेंसिटिव टू द एक्सटर्नल एनवायरमेंट. The internal changes which are taking place, they are not only learning and imbibing everything from the surroundings, they are trying to fight, they are trying to understand the tremendous changes which are taking place within themselves. Because sirf body badh nahi raha hai, andar se jo mind hai wo bhi mature ho raha hai. ब्रेन मैच्योर हो रहा है, इमोशनल थिंकिंग स्टार्ट हुआ है. जो बच्चा सिर्फ अपने बारे में सोचता था, वो बच्चा औरों के बारे में सोचने लगा है. मैं उनके बारे में क्या सोचता हूँ वो समझने लगा है, कॉग्निटिव थिंकिंग. और लोग मेरे बारे में क्या समझते हैं, मेरे पेरेंट्स मेरे बारे में क्या सोचते हैं, बाकी की दुनिया मुझे क्या समझती है और मैं एक्चुअली क्या हूँ, ये सब चीजें बहुत ही जैसे कहते हैं ना, घमासान युद्ध चल रहा है उसके दिमाग में. वही नहीं, he is having the peak of hormonal development. तो वहां पे sexual surge भी at the peak है. वो भी वो कंफ्यूज हो रहा है, ये क्या हो रहा है. Why am I attracted to the same girl who was there with me for past 10 years in the same class? मैंने कभी उसको नोटिस भी नहीं किया, आज अचानक से वो मुझे गर्ल क्यों पसंद आ रही है. मेरे
नजर वहां क्यों बार बार जा रही है, तो ही इज ट्राइंग टू स्ट्रगल विद दैट ऑल्सो. तो मैं एक सिंपल से सिमिली आपको बताऊंगी. अ पर्सन इज ट्राइंग टू लर्न भरतनाट्यम. आपको पता है भरतनाट्यम इज अ कॉम्प्लेक्स आर्ट. बहुत कुछ चीजें हमने एक साथ देखनी पड़ती है. आपके फेशियल एक्सप्रेशन, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपकी मूवमेंट्स ऑफ द ट्रंक, आर्म्स, लेग्स, एवरीथिंग. सो इट्स अ कॉम्प्लेक्स आर्ट. इट टेक्स अ लॉट ऑफ फोकस एंड कॉन्सेंट्रेशन, यू कैन अंडरस्टैंड. अभी वही आर्ट सीख तो रहे हैं, लेकिन प्लेटफॉर्म जो है वो स्टेबल नहीं है, वो रिवॉल्विंग है. सो पासिंग थ्रू एडोलेसेंस इज लाइक लर्निंग भरतनाट्यम ऑन अ रिवॉल्विंग टेबल. ये रिवॉल्विंग टेबल क्या है? उसका एनवायरमेंट है, उसका फैमिली, उसकी सोसाइटी, उसके फ्रेंड्स, उसका स्कूल, ठीक है, और उसकी कंट्री, सब सिटी एनवायरमेंट. हाँ, तो पूरा एनवायरमेंट वो घूम रहा है, क्योंकि पहले इसने ये एनवायरमेंट के बारे में कभी सोचा ही नहीं था. अब ही स्टार्टेड थिंकिंग, वो ब्रेन पावर डेवलप हो रहा है. तो ही स्टार्टेड थिंकिंग, परसेप्शन इज कमिंग कि क्या क्या हो रहा है. हमारा जो वो घुमरी चल रही है ब्रेन में, इसके साथ ही साथ हमारा उसके प्रति एटीट्यूड है, दैट इज चेंज. आप समझिए, आपने जो 3-4-5 साल के बच्चे को गोद में बिठाया था, आज आप बड़े बच्चे को, आपके 14 साल के बच्चे को गोद में बिठाते हुए आपको तकलीफ होएगी, बिठाना भी चाहोगे तो. क्यों? आपसे भी शायद बड़ा दिखने लगा है, क्यों? तो ये जो हमारा एटीट्यूड है वो उनके प्रति अलग हो रहा है, चेंजिंग है. क्यों? अगर बच्चा छोटे बच्चे की तरह छोटी छोटी हरकत करेगा, जीत करेगा, तो हम क्या बोलेंगे? अब तो छोटा है क्या, इतने छोटे बच्चे की तरह जीत कर रहा है. और अगर वही बच्चा, क्योंकि उसका थिंकिंग पावर डेवलप हो रहा है, आपको क्वेश्चन करेगा या आपके कोई एक्शन को क्वेश्चन करेगा, ऐसा क्यों, तो आपको लगेगा वो अब तक उसे बोलेंगे चुप, तू छोटा है, तो ये कैसे समझ में आता है? हाउ कैन ही डिसाइड वेदर आई एम छोटा और बड़ा? तो वी आर इनकल्केटिंग दोज इम्पल्सेस कि कभी कहते हैं छोटा है, कभी कहते हैं बड़ा है, तो वो एनवायरमेंट उसका बदला है. टीचर्स का टीचिंग, आप जो छोटे बच्चे प्राइमरी स्कूल के बच्चे होते हैं, नर्सरी केजी के बच्चे होते हैं, उनकी टीचिंग स्टाइल, और आज ये बच्चे हैं मिडिल स्कूल के, उनकी टीचिंग स्टाइल आपकी बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट है. यू डिपेंड ऑन सेल्फ लर्निंग सो मेनी थिंग्स. तो आपका एटीट्यूड उनसे बदला है. यू एक्सपेक्ट देम टू बिकम रिस्पॉन्सिबल टू टेक केयर ऑफ देयर ओन स्टडी. देयर वाज अ क्वेश्चन, 260 क्वेश्चन भेजे थे सुनीता जी ने. अभी मैंने, मुझे टाइम नहीं मिला क्योंकि रात को मिले आपको. मैं सॉरी टू इंटरप्ट, आई होप वी आर ऑन द फर्स्ट स्लाइड ओनली, और हैव यू चेंज्ड इट? नो, आई हैव नॉट येट चेंज्ड. ओके, आई हैव नॉट येट चेंज्ड. इट्स फाइन मैम. या करोड़ों एडोलेसेंस है पूरी दुनिया है, और कितने हाउसहोल्ड्स है जो इन एडोलेसेंस को जहां पे इन एडोलेसेंस रहते हैं. एक ही घर में 5 एडोलेसेंस है, 5-5 के रोल फॉर पेरेंटिंग आर डिफरेंट. 5-5 के लिए आपको वर्क इन प्रोग्रेस डिफरेंट डाइवर्जन लेके हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है. तो कोई भी घर ऐसा नहीं है जहां एडोलेसेंट बच्चा है और पेरेंटिंग में स्ट्रगल नहीं आती हो. थोड़ी थोड़ी स्ट्रगल हर जगह पे आ रही है, क्योंकि ये रोड ही ऐसा है. और हर एक ही पेरेंट के 2 एडोलेसेंट बच्चे ले लो, उनके लिए आपको अलग अलग डाइवर्जन लेना पड़ेगा, माइंड यू. तो कभी भी ऐसा नहीं होने वाला है कि कोई एक हर एक बच्चे के लिए एक स्पेसिफिक टेलर्ड आंसर होना चाहिए, और वो पेरेंट्स सोच के कर सकते हैं, क्योंकि पेरेंट्स एक बच्चे का जन्म देते हैं, उसको छोटे से देखा है. अब छोटा बच्चा बदल गया है, बड़ा हो गया है, उसकी पर्सनालिटी है, और उस हिसाब से हम अगर सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एवरी चाइल्ड इज अ डिफरेंट पर्सनालिटी, दे आर नॉट एक्सटेंशन ऑफ वॉट वी आर. अगर ये सिंपल सा पेरेंटिंग कंसेप्ट समझ में आता है तो
एडोलेसेंट को हैंडल करना थोड़ा सा स्मूथ हो जाता है। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ, मैं जो बोलती हूँ उसके ऊपर ज्यादा ध्यान देना, मेरे स्लाइड्स पे ज्यादा ध्यान मत देना, ठीक है? तो स्लाइड्स रीड मत करो, कुछ भी कॉपी मत करो, जस्ट लिसन टू मी, ओके? सो एज आई सेड, एडोलेसेंस एवरीथिंग इज चेंजिंग, इट्स द मोस्ट डायनेमिक फेज ऑफ लाइफ, सब कुछ बदलता है और बहुत जल्दी बदलता है, स्पीड में चलता है एंड एट अ मल्टीपल लेवल, तो इट इज द मोस्ट डायनेमिक फेज ऑफ लाइफ, ठीक है? तो हमारी पेरेंटिंग भी डायनेमिक होनी चाहिए, एक ही रास्ता स्ट्रेट अवे नहीं चलने वाला है, ठीक है? एडोलेसेंस जो है वो खुद की प्लेस बना रहे हैं, वो दुनिया के फैमिली के रूल्स रेगुलेशंस समझने की कोशिश कर रहे हैं, हो सकता है उनकी पर्सनालिटी ये रूल्स को मानती नहीं है, लेकिन वो एडजस्ट होने की कोशिश करते हैं, दे आर स्ट्रगलिंग, ओके? सो दैट इज व्हाई दे आर पासिंग थ्रू द कॉन्स्टेंट स्टेट ऑफ इमोशनल डिस्ट्रेस, देयर इज अ लॉट ऑफ अनसर्टेनिटी। आज सुबह में धीरे धीरे उनको दिखेगा कि दे स्टार्टेड नोटिसिंग मेरा ब्रेस्ट डेवलपमेंट हो रहा है या मेरा वॉइस चेंज हो रहा है, समथिंग इज हैपनिंग विथ मी, मेरे हैंड्स फीट का ग्रोथ हो रहा है, बाकी के लोगों का हो गया मुझे नहीं हो रहा है, सो देयर इज अ लॉट ऑफ डिस्ट्रेस व्हिच इज गोइंग ऑन विथ दैट। पेरेंट्स का कंसेप्ट वो बच्चे के बारे में सेम टू सेम रहेगा, मेरा ये बच्चा है, दे आर हार्ड, इट्स वेरी हार्ड फॉर अ पेरेंट टू एक्सेप्ट देम एज अ डिफरेंट पर्सनालिटी इन द बिगनिंग, बाद में भी द स्ट्रगल कंटिन्यूज बिटवीन द पेरेंट्स एंड द चाइल्ड। इससे क्या होता है कि बच्चा अभी खुद का जो पाथ बना रहा है, खुद की थिंकिंग डेवलप कर रहा है, उसमें वो वर्ल्ड को एक्सप्लोर करेगा, तो हमें टेम्पररीली लगेगा ये बच्चा हमसे दूर जा रहा है या फिर किसी और से हमें कंपेयर कर रहा है। दे आर ट्राइंग टू लर्न द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ द वर्ल्ड, दे आर ट्राइंग टू असेस द एनवायरमेंट आउट ऑफ देयर फैमिली ऑल्सो, नॉट ओनली द फैमिली बट द फैमिली आउट द एनवायरमेंट आउट ऑफ द फैमिली, तो दे आर पासिंग थ्रू द स्ट्रगल। हम स्टेबल है, हम एडल्ट है, हमने वो सब देख लिया है, अगर हमारा एक विजन थोड़ा सा चेंज होता है अपने बच्चे के बारे में तो शायद हम उसे अच्छा समझ पाएंगे। हमारी भी ये थोड़ी स्ट्रगलिंग एज है, प्रोबेबली ऑल ऑफ अस आर दोज हु हैव एडोलेसेंट चिल्ड्रन हैव ग्रोन अप एंड ओल्ड पेरेंट्स एट होम टू टेक केयर ऑफ, you have to, you know, you are probably on the peak of your business and all that, you have to take care of that also, so there are a lot of issues, and the females, they have entered into the phase of that premenopausal or menopausal phase, so they have their own issues, so the struggle is there on either side, and that is why the dynamism is the only key. Hame bich mein according to the hurdles hame apna rasta change करते रहना पड़ेगा। लेकिन रिसर्च क्या कहता है मालूम है, पूरे वर्ल्ड में हाउएवर स्ट्रगलिंग दिस फेज इज, बट ये फेज स्मूथली पास हो सकता है, कैसे? थोड़ी सी पेरेंटिंग पॉजिटिव हो जाए हमारी पेरेंटिंग ट्रिक से, तो ये फेज दोनों के लिए स्मूथ हो सकता है। मैं आपको कुछ बताऊंगी, हमारी सोसाइटी में बच्चे को एडोलेसेंट को ग्रो अप करने के लिए अलग अलग पेरेंटिंग स्टाइल दिखाई जाती है। कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं और बहुत हमें दिखते हैं, मिलते हैं ऐसे पेरेंट कि वो सोचने लगते हैं कि अब बच्चा बड़ा हो गया, खुद का ज्ञान खुद रखेगा, ठीक है? हम भी तो वो उम्र में अपना ध्यान रखते थे और आज बच्चा भी बड़ा हो गया है, अब मैं अपने कुछ चीजों पे ध्यान दूं। कभी कभी उनको लगता है कि मैंने बच्चे को बड़ा करने में काफी कुछ चीजों का कॉम्प्रोमाइज किया है, अब मैं उन चीजों पे भी थोड़ा ध्यान दूं। मेरा बच्चा तो अब बड़ा हो गया है, मैंने अच्छे स्कूल में डाल दिया, अच्छे ट्यूशन दे दिए हैं, सुनीता जी जैसे प्रिंसिपल है वो देख लेगी सब कुछ, तो थोड़ा सा, तो इससे क्या होता है, दे डोंट इन्वॉल्व देमसेल्व्स इन द एडोलेसेंट लाइफ। द एडोलेसेंट इज मोर ऑर लेस रेयरिंग हिमसेल्फ, वो खुद सीख रहा है, खुद देख रहा है, खुद गिर रहा है, खुद ही खड़ा हो रहा है, अंदर से हो रहा है, हमें दिखता नहीं है कभी कभी। हाँ, तो ऐसे पेरेंट्स कहते हैं अनइन्वॉल्व, ऐसा बच्चा थोड़ा दिशाहीन महसूस करता है।
दूसरे कुछ पेरेंट्स है जो टोटली अनइन्वॉल्व नहीं है, बच्चा कभी बीमार पड़ गया या बच्चे की एग्जाम्स आ गई, ठीक है, तो कभी कभी बच्चे ने कोई बड़ी गलती कर दी, तब उनकी प्रेजेंस बहुत बड़ी हो जाती है उनको फायर करने के लिए, ऐसा कर लिया तुमने, तुमने ऐसा किया, पूरी फैमिली का नाम बदनाम कर दिया, दिस दैट, सो दे स्टार्ट इम्पोजिंग देमसेल्व्स एज पेरेंट, और समटाइम्स दे स्टार्ट केयरिंग द चाइल्ड व्हेन द चाइल्ड फॉल सिक, और समटाइम्स उनकी जो एग्जाम्स आती है बच्चे की, तो सडनली दे यू नो टेक केयर, दे स्टार्ट टेकिंग केयर ऑफ द चाइल्ड, उसके लिए कॉफी बना देंगे, उसके साथ रात रात जगेंगे भी, हाँ, उसको लेने छोड़ने भी जाएंगे, लेकिन बाद में या तो फिर रिजल्ट के दिन पेरेंट बन जाते हैं, बाद में उनका इन्वॉल्वमेंट कम रहता है, दे आर इनकंसिस्टेंट पेरेंट, आना जाना रहता है, ऐसी पेरेंटिंग स्टाइल में बच्चा ज्यादा कंफ्यूज रहता है। फिर कुछ पेरेंट्स है जो समझते हैं कि बच्चा बड़ा हो गया उसके हिसाब से ही चलना चाहिए, वो जैसा बोलेगा मैं करूंगा। कभी कभी क्या होता है, यू नो, फैमिली में बच्चा बहुत समय के बाद आता है तो दे ऑल स्टार्ट पैम्परिंग, बच्चे का जो वर्ड है दैट इज गोल्डन रूल, जो मांगेगा वो दे देंगे, 9 साल के 8-9 साल के बच्चे के हाथ में उनका खुद का स्मार्टफोन मैंने देखा है, ठीक है, क्या करते हैं, उसे टेंशन भी होता है पेरेंट्स को, अब पता नहीं क्या करता होगा, लेकिन क्या करूं डॉक्टर साहब, वो मांग रहा है, सब फ्रेंड्स के पास है, मैं क्या करूं, ठीक है, तो टू व्हीलर 12-13 साल के बच्चे टू व्हीलर लेके चले जाते हैं और पेरेंट्स की चाबी लेके, और एक दो बार बोलते भी है लेकिन उनका सुनता नहीं है बच्चा, और यही बच्चे फिर दे मीट विद एन एक्सीडेंट, यू नो व्हाट, पूरी दुनिया में ग्लोबल अगर स्टैंडर्ड्स आप ग्लोबल स्टैटिस्टिक्स देखो तो एडोलेसेंट मोर्टालिटी का, एडोलेसेंट डेथ का लीडिंग कॉज इज वेहिकुलर एक्सीडेंट, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, क्यों, वो हम डिस्कस करेंगे, उनका ब्रेन का डेवलपमेंट मेच्योर नहीं है, दैट इज व्हाई वी आर गिविंग देम लाइसेंस ओनली आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 18 इयर्स, देयर इज अ साइंटिफिक रीजन बिहाइंड दैट, सो परमिसिव पेरेंटिंग, ये बच्चा कभी कभी बहुत ही कंफ्यूज रहता है क्योंकि घर में उसका सब मानते हैं, बाहर जाएगा तो थोड़ी कोई मानने वाला है, तो वहां पे ही इज नॉट एबल टू एडजस्ट, हाँ, वो बच्चा बहुत स्ट्रेस में डिप्रेशन में रहता है। फिर कुछ जो पेरेंट्स है वो समझते हैं कि मैं इसका पेरेंट हूं, मैं बाप हूं इसका, उसे थोड़ी पता है क्या करना है, ठीक है, वो तो बच्चा है, उसे थोड़ी समझ में आता है, मैं डॉक्टर हूं, मुझे मालूम है मेरे बच्चे को डॉक्टर बनना चाहिए, दैट इज इट, उसे बनना है, मैंने बेस्ट स्कूल में एडमिशन कर दिया है, मैंने बेस्ट टीचर्स का ट्यूशन दे दिया है, मैं इतनी ज्यादा फैसिलिटी दे रहा हूँ घर में, ठीक है ना, उसे करना ही क्या है, उसे पढ़ना है सर, मैं बोलता हूँ ऐसे करो, ऐसे बच्चे का क्या होता है, या तो वो बिल्कुल डरा सहमा सा, उसकी कोई पर्सनालिटी डेवलप नहीं हो पाती, वो अपने आप को दुनिया में एस्टैब्लिश नहीं कर पाता क्योंकि उसकी खुद की कोई राय ही नहीं, बड़ा होके भी वो पेरेंट्स के पास जाएगा राय लेने के लिए, और जब पेरेंट्स नहीं रहेंगे उसकी जिंदगी में तो कोई और के पास जाएगा जो उसे एक्सप्लॉइट कर सकता है, ठीक है, या तो फिर बिल्कुल सा अलग वो रेबिलियंट हो जाएगा, वो पेरेंट्स से छुपा छुपा के ड्रग्स लेगा, हाँ, रिस्ट्रिक्टिंग बिहेवियर करेगा, वायोलेंट बनेगा, किसी और पे वायोलेंस करेगा, क्रूअल्टी करेगा, कंडक्ट डिसऑर्डर का वो बनेगा, ये सब हो सकता है, ठीक है, तो ये डोमिनेंट पेरेंटिंग है। नाउ दिस काइंड ऑफ पेरेंटिंग इज वेरी मच विजिबल नाउअडेज, हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग, वो क्या करते हैं पता है, दे आर कॉन्स्टेंटली ओवरशेडोइंग, अपने वो कहीं भी जाता है बहुत ही स्ट्रेस में, खुद पेरेंट्स ही बहुत स्ट्रेस में रहते हैं, उसको कहीं भी अपने आप को कुछ नहीं करने देंगे, यू नो ऐसा सीन बहुत जगह पे देखता है कि भाई बच्चा स्कूल के लिए जा रहा है या अभी ऑनलाइन क्लास के लिए बैठ रहा है, मम्मी उसके लिए यूनिफॉर्म पहनाएगी, नहलाएगी, फटाफट उसके बाल करेगी, हाथ में नाश्ता लेके करेगी, होमवर्क बाकी है तो खुद का कर देगी, दिस इज अ वेरी सिंबॉलिक हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग, आप उसको बांध के रखते हैं अपनी बिल्कुल अपने दायरे से बाहर नहीं जाने दे रहे हैं, ठीक है, और दिस इज अनदर वेरी सिंबॉलिक फिगर, रोलर कोस्टर होता है गार्डन में बच्चों के लिए, तो दे फील दैट थ्रिल, द एडवेंचर, वो क्या करते हैं, ऊपर चढ़ते हैं, नीचे उतरते हैं, एंड दे फील सम अचीवमेंट व्हेन दे आर ऑन द टॉप ऑफ इट,
हेलीकॉप्टर पेरेंट्स क्या करेंगे, उसको उठाएंगे और खुद ऊपर नीचे जाएंगे। बच्चे को थ्रिल फील करवानी है, लेकिन वो उसकी बल पे नहीं, ठीक है, वो करेंगे उनके बदले में। तो एक्चुअली हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग इज ओवर प्रोटेक्टिंग एंड ओवर शैडोइंग द चाइल्ड टू दैट एक्सटेंट के बच्चा, देयर इज नो स्पेस फॉर द यंग माइंड, बच्चा जो सीख रहा है अपनी पर्सनालिटी डेवलप कर रहा है, देयर इज नो स्पेस फॉर डेवलपमेंट ऑफ दैट ओन पर्सनालिटी। ये एक और लास्ट पेरेंटिंग स्टाइल है जो भी हमें बहुत ही दिखाई देती है, दे कीप देयर चिल्ड्रन इन द बबल, दे बिकम ओवर प्रोटेक्टिव, उसको बिल्कुल भी दुनिया को एक्सपोज नहीं होने देंगे। न्यूज़पेपर में रेप की या फिर मीडिया में अगर कोई डिस्टर्बिंग न्यूज आता है, बच्चे को नहीं बताना है। कभी कभी फैमिली में डेथ होता है, नहीं, बच्चे को वो डेड बॉडी नहीं बतानी है, उसके दिमाग पे खराब असर पड़ेगा। बबल, बबल पेरेंटिंग, ये बहुत मीनिंगफुल फिगर है। एक पेरेंट उसे रास्ता दिखा रहा है, दूसरा उसका हाथ थामने के लिए रेडी खड़ा है ना। ये लड़की जो है ऐसे क्या कर रही है, ये लड़की साइकिल सीख रही है, बाइसिकल चलाना सीख रही है, लेकिन पेरेंट्स चल रहे हैं, ना ही तो उसके हाथ में हैंडल है, ना ही उसका पांव पैडल को पुश कर रहा है, इट इज जस्ट मूविंग। So this is protecting your child to make them bubble baby. What is the result of this two type of parenting? एक तो बच्चे में बिल्कुल भी सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं रहेगा, बच्चे का खुद का सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, वो खुद कर नहीं पा रहा है कुछ, सेल्फ एस्टीम भी डेवलप नहीं होता है। कितना बड़ा प्रॉब्लम है, आप देख सकते हैं आज के जमाने में, अगर सेल्फ कॉन्फिडेंस वगैरह आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, वो फील्ड में आके जाके आपको 10 मिनट भी खड़ा रहना पड़े, यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट हैपेंस टू यू, ठीक है। दे बिकम बुली, विक्टिम ऑफ बुली, उसको सब एक्सप्लॉइट करेंगे, बुली करेंगे, देयर इज अ कांस्टेंट स्ट्रेस एंड एंजाइटी बिकॉज़ दिस चिल्ड्रन हैव टू फेस द वर्ल्ड, घर के बाहर की दुनिया में जाना है उनको। देयर इज अ टोटल लैक ऑफ लाइफ स्किल्स, पर्सनल स्किल्स नहीं है, देयर इज नो सेल्फ अवेयरनेस, नो डिसीजन मेकिंग, नो प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक, बिकॉज द पेरेंट्स हैव डन ऑन बिहाफ ऑफ देम ऑलवेज। There is lack of creativity, क्योंकि उनको सोचने ही नहीं दिया, ठीक है। तो actually parents, parenting का मतलब क्या है? It is not what you do for children. आप parents हैं, आप जो बच्चे के लिए करते हैं, वो definitely it makes, it matters, it makes a lot of difference. But teenager के parenting में आपको क्या सिखाना है बच्चे को? आप parent है, आपका role है unconditional love, support, communication. ठीक है, पर्सनल डेवलप करना है, लेकिन आफ्टर ऑल व्हाट वी आर ट्राइंग टू डू, वी आर ट्राइंग टू एम्पावर देमसेल्व्स टू हैंडल देयर ओन लाइफ। सो दिस इज अ काइंड ऑफ प्रोसेस जिसमें हम बच्चे को सेल्फ डिपेंडेंट बना रहे हैं। सो व्हाट इज इंपॉर्टेंट, इट इज व्हाट यू हैव टॉट देम टू डू फॉर देमसेल्व्स, दैट विल मेक देम सक्सेसफुल ह्यूमन बीइंग। सो विद दैट बैकग्राउंड लेट अस हैव अ लुक what is the ideal parenting. So this is known as positive parenting. Okay, a positive parenting, how different it is. Jo maine parenting style batai, sab parents ke jo bhi style hai uske piche parents ka pyar zarur hai ki na nahi, har ek parent apne bacche ko pyar karta hai, theek hai, lekin use jatane ka zariya different rehta hai. पॉजिटिव पेरेंटिंग में क्या है, देयर इज अ हाई नर्चरेंस, आप बच्चे को बहुत प्यार करते हैं, आप उसके लिए करते हो, अच्छी बात है और करना भी चाहिए, लेकिन ये पेरेंट क्या सोचता है, ये बच्चा बड़ा हो गया है, यही समय है जब उसको मेरी सबसे ज्यादा जरूरत है, लेकिन कैसे, अपने आप को डेवलप करने के लिए, ठीक है, इस तरह से कि वो समय में वो गिरे तो उसको सपोर्ट करने वाला और गिरने के बाद उठने की हिम्मत देने वाला मैं उसे चाहिए। पेरेंट्स का ये रोल है टू रिस्पेक्ट हिज पर्सनालिटी, टू हेल्प हिम नर्चर हिज पर्सनालिटी। वी हैव अ हाई एक्सपेक्टेशन, द पॉजिटिव पेरेंट हैज अ हाई एक्सपेक्टेशन इन व्हाट वे, वो बच्चा जितना पोटेंशियल है उसके,
जिसकी जिनकी जितनी लाइकिंग है, जिसका पेशन है, बच्चा आर्टिस्ट बनना चाहता है, उसमें एबिलिटीज भी है, तो यही फील्ड में बच्चा सबसे ऊपर बेस्ट अपना पोटेंशियल अचीव कैसे करें ना? और वो करना चाहिए, ऐसा एक्सपेक्टेशन अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन नहीं है, ठीक है, कि मेरे बच्चे का 100% 100 out of 100 हमेशा आना ही चाहिए, फिर क्या हो रहा है वो समझ में नहीं आ रहा, ठीक है, तो ये अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन नहीं है, देयर इज अ हायर एक्सपेक्टेशन, बट द एक्सपेक्टेशंस आर टू अचीव द ऑप्टिमम पोटेंशियल। तो आपको मैं सिंपल सा एक रूल बता दूंगी, अगर आप अपने बच्चे का बिहेवियर प्रॉब्लम में लगता है तो आप थोड़ा सा 2 मिनट शांत बैठ के देखना, कहीं मेरी पेरेंटिंग में तो कोई इश्यू नहीं, वहां पे तो कोई गलती नहीं हो रही, क्योंकि इट इज बाय डायरेक्शनल, योर पॉजिटिव पेरेंटिंग विल इनकल्केट पॉजिटिव बिहेवियर इन योर चाइल्ड, एंड इफ द चाइल्ड स्टार्ट्स बिहेविंग नेगेटिवली, हमारा उसके ऊपर इंटरेस्ट कम होता जाता है, हम उसके साथ वही टाइप की बिहेवियर करने लगते हैं, सो इट इज काइंड ऑफ अ विशियस साइकिल, सो वी हैव टू कट दिस विशियस साइकिल एट आवर लेवल बिकॉज वी आर पेरेंट्स, so we can see positive parenting has a nurture, respect and discipline. Discipline ka matlab punishment nahi hai, ye bilkul dhyan se samajhna. Discipline ka matlab hai ki adolescents ko ek path dikhana hai. Kaun sa path? Ek jo specific path hai jispe chalke bachcha apni manzil tak pahunch sakta hai. Ho sakta hai kuch diversion aaye, लेकिन फिर भी वो अपने पाथ पे वापस आ सकता है, ठीक है, तो दे नीड रूल। आपको लगेगा कि ये बच्चे जो है ना वो ऊपर से ऐसा लगता है कि दे बिट्रेड रूल्स, वो आप उसको रूल में पसंद नहीं है, आप ये करना है ऐसा बोलोगे तो उसे अच्छा नहीं लगता है, हाँ आपको लगेगा, और लेकिन अंदर से पूरी दुनिया का स्टडी क्या बता रहा है, अंदर से एवरी एडोलेसेंट अप्रिशिएट्स इफ द पेरेंट्स गिव देम प्रॉपर रूल्स, वो रूल्स कैसे देना है वो आपके ऊपर डिपेंडेंट है। सबसे पहला तो एडोलेसेंस के बारे में आप सोच के चलो, कोई भी एकदम से हार्ड हार्श रूल नहीं है, रूल्स 2 प्रकार के रखने हैं, एक है जिसे फर्म रूल्स कहेंगे, जो भी रूल्स उनकी हेल्थ और सेफ्टी के रिलेटेड है, कोरोना में मास्क पहने बगैर नहीं जाना है, सोशल डिस्टेंसिंग रखना है, दीज आर रिलेटेड टू हेल्थ, 2-व्हीलर हेलमेट के बगैर नहीं चलाना है, 4-व्हीलर चलाने के टाइम पे या फिर कोई भी व्हीकल चलाने के टाइम पे मोबाइल होना ही नहीं चाहिए, दीज आर द फॉर्म रूल्स, 18 साल के पहले लाइसेंस देने से पहले व्हीकल नहीं चलाना है, दीज आर फॉर्म रूल्स, उसमें कोई ये नहीं है, बांध छोड़ नहीं है, लेकिन कुछ रूल्स शुड बी फ्लेक्सिबल, फॉर एग्जाम्पल हेयर स्टाइल कैसे करनी है, कपड़े कैसे पहनने हैं, ठीक है, वो दे आर एक्सपेरिमेंटिंग विद देयर पर्सनालिटी, कभी कभी हेयर स्टाइल एक दिन में 10 बार भी वो बदलेंगे, लेट देम एक्सपेरिमेंट, म्यूजिक सुनना है ठीक है करने दीजिए, तो ऐसे कुछ फ्लेक्सिबल रूल्स आते हैं, अनलेस द क्लोथ्स आर रिवीलिंग, खराब क्लोथ्स बच्चे तब तक नहीं पहनेंगे जब आपके घर में पेरेंट्स ऐसे कपड़े नहीं पहनते हैं, अगर पेरेंट्स का संस्कार अच्छा है तो बच्चा खुद कभी भी आगे चल के खुद बन के ऐसा जनरली नहीं करता है, कभी कभी थोड़ी सी फ्रेंड्स की इन्फ्लुएंस में आके कभी कुछ और कर भी दिया, तो वी आर देयर टू ब्रिंग देम बैक विद दैट फॉलो द डाइवर्जन रूल, सो देयर आर 2 टाइप्स ऑफ रूल, वंस आर फर्म एंड फ्लेक्सिबल। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज क्या ध्यान में रखनी है, जब हम रूल बनाना है तब एडोलेसेंट को साथ में लेके रूल बनाओ, खुद ब खुद रूल बनाओगे और उसके ऊपर ठोकोगे तो एडोलेसेंट कभी नहीं मानने वाला, उसको साथ में लेके रूल्स बनाओ, और वो रूल्स हो सके तो उसी को बोलो कि बेटा चलो आप लिखो ये रूल हमारा बना। दूसरा क्या ध्यान में रखना, ये रूल यूनिफॉर्म होना चाहिए, अगर हम बोलते हैं कि भाई खाने के टाइम पे टीवी नहीं देख रहा, तो बच्चा जब खाना खा रहा है तो उसे टीवी नहीं देखना है, लेकिन पापा खा रहे हैं तो वो टीवी देख रहे हैं कोई इश्यू नहीं, या फिर फोन में बात कर रहे हैं कोई इश्यू, नो दिस इज नॉट कंसिस्टेंट रूल, यहाँ पे आपका बच्चा आपको क्वेश्चन करेगा, आप भी तो करते हो, फिर आपको बुरा लगता है सामने बोल रहा है, बैक आंसरिंग कर रहा है, सो हियर यू हैव टू बी
careful. The rule should be uniform. It should be uniform for all the family members. And it should be consistent. हर एक को 7 बजे घर आ जाना है. बच्चे के लिए रूल है 7 बजे घर आ जाओ. ठीक है, कोई बात नहीं. चलो, और लगता है आपको कि बच्चे ये रूल फॉलो करना है, सबके लिए है, बच्चे के लिए भी है. लेकिन चल, आज तेरी बर्थडे है, तू आज 12, 1 बजे, 2 बजे तक बाहर घूम, कोई प्रॉब्लम नहीं. दिस इज नॉट द काइंड ऑफ कंसिस्टेंसी, बिकॉज दिस इज समथिंग रिलेटेड टू देयर हेल्थ एंड सेफ्टी. तो कंसिस्टेंसी बिल्कुल जरूरी है, और कंसिस्टेंसी और यूनिफॉर्मिटी होगी और बच्चे को ध्यान में साथ में रख के रूल्स बनाए जाएंगे तो एवरीबडी विल फॉलो. एंड फाइनली टू थिंग्स आर टू बी क्लियर सिंस बिगिनिंग. सबसे पहला, अगर बच्चा कंसिस्टेंटली फॉलो करता है रूल तो उसे क्या रिवॉर्ड मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल हम बोलेंगे, चलो बेटा तुझे पिज्जा बहुत पसंद है, ओके, तो पूरे हफ्ते भर तक हमने अच्छा सा होममेड वेजिटेरियन ये सब हमारे होममेड फूड बनाए, फ्रेश फूड आपने खाया, उसके रिवॉर्ड के लिए मैं हफ्ते में एक बार आपको चलो पिज्जा बना के दूंगी. ठीक है, तो आपकी फेवरेट डिश पिज्जा उस दिन बन जाएगी. तो दिस इज अ रिवॉर्ड. और विड्रॉल ऑफ द प्रिविलेज, देखो ये दो चीज बहुत ध्यान में रखनी है. हमें रूल ब्रेक किया तो पनिशमेंट नहीं है, देयर इज अ विड्रॉल ऑफ प्रिविलेज. कौन सा प्रिविलेज है? सिमिलर एग्जाम्पल अगर हमें देना है, कोई हमने बोला है कि चल बेटा हर हफ्ते तू पूरा हफ्ता ये फूड खाएगा होममेड, एक दिन पिज्जा या बर्गर या चाइनीज तुझे जो चाहिए, तो ये एक प्रिविलेज उसको दिया. तो वही प्रिविलेज विड्रो करना है. फिर और कोई चीज, ठीक है, कि ये चीज आपको इस बार नहीं मिलेगी क्योंकि रूल आपने ब्रेक किया. एंड दैट शुड बी प्रीसेट. और ऐसी वाली विड्रॉल एंड रिवॉर्ड शुड बी देयर फॉर द पेरेंट्स आल्सो. इफ दिस हैपेंस व्हेन यू बिकम अ रोल मॉडल, डेफिनेटली योर चाइल्ड इज गोइंग टू फॉलो द रूल्स, है ना. दूसरा, तो हम देख सकते हैं ये सब से सोच सोच के हमने पॉजिटिव पेरेंटिंग कर लिया आपने बच्चे में, तो रिजल्ट क्या मिलेगा? इट्स वेरी ऑब्वियस. आपका बच्चा है, जितना पोटेंशियल है उसका, उससे भी थोड़ा सा आगे ज्यादा परफॉर्म कर पाएगा एवरी हर जगह पे, फिर वो एकेडमिक्स हो या और कुछ. वो बच्चा, क्योंकि देयर इज अ इंटरेक्शन, देयर इज नो इम्पोजिंग ऑफ द रूल, देयर इज एन ओपननेस इन द रिलेशनशिप. आप भी अपनी भूल कबूल करते हो, तो देयर इज नो चांस ऑफ डिप्रेशन, देयर इज नो चांस ऑफ स्ट्रेस, क्योंकि बच्चा आपसे बिल्कुल ओपनली कम्युनिकेट करना चाहता है. इनफैक्ट ऑल द एडोलेसेंट विश के वो उसकी खुद की जो प्रॉब्लम्स है ना, वो अपने पेरेंट्स से पहले डिस्कस करें. अगर हम अप्रोचेबल हैं, हमारे बीच में कोई बैरियर नहीं है, तो ये बच्चा डेफिनेटली आपसे डिस्कस करेगा, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा. क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी थे, मेरा बच्चा मुझसे कुछ नहीं कहता, बात ही नहीं करता है. तो ये तभी होता है जब इनएफेक्टिव कम्युनिकेशन होता है, मैं आपसे बात करूंगी. ये बच्चा रिस्की बिहेवियर नहीं करेगा, ड्रग्स लेना, रैश ड्राइविंग करना, सेक्सुअल एक्सपेरिमेंटेशन करना, ऐसा रिस्की बिहेवियर ये बच्चा नहीं करेगा. उसकी अच्छी सोशल स्किल रहेगी और वो रिस्पेक्टफुल सिटीजन बनेगा, खुद आपको रिस्पेक्ट करेगा. आप जब बूढ़े हो जाएंगे तो आपकी केयर अच्छी करेगा और दुनिया में वो खुद एक रिस्पेक्टेबल पर्सन बनेगा. ठीक है, नाउ कुछ चीजें हम देखेंगे. जैसे मैंने बताया कि एडोलेसेंट इज अ यूनिक एज ऑफ ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. तो वो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट कैसे हो रहा है, कहाँ हो रहा है? सिंपल सा थोड़ी सी नॉलेज, दिस विल हेल्प यू ब्रिंग अप योर चाइल्ड इन अ बेटर वे. क्योंकि दे आर पासिंग थ्रू डिफरेंट स्टेजेस ऑफ ग्रोथ, तो वो स्टेजेस आपको थोड़े थोड़े समझ में आते हैं, तो आपका जो डाइवर्जन कौन सा लेना है वो मेथड डिसाइड करने में हेल्प करेगा. तो हमें कौन सा ग्रोथ दिखाई देता है? फिजिकल ग्रोथ, हाइट, वेट बढ़ना, सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक डेवलप होना, ये सब हमें दिखाई देता है. फिजिकल एंड रिप्रोडक्टिव जो चेंजेस है, अपनी बेटी पीरियड्स में आने लगती है, दिस आर रिप्रोडक्टिव चेंजेस. अपीयरेंस चेंज होता है, दिस आर रिप्रोडक्टिव चेंजेस. तो दिस आर द विजिबल चेंजेस. लेकिन एक्चुअल चेंजेस जो अंदर हो रहा है वो क्या है,
there are a lot of mental and emotional changes, emotional maturity develop ho rahi hai, mental maturity, cognition develop ho raha hai, psychosocial development ho raha hai. Pehle sirf वो खुद था उसकी दुनिया, आज बाकी के लोग हैं. सोशल, हाउ टू इंटरैक्ट, हाउ टू बिकम मोर इफेक्टिव इन सोशल इंटरैक्शन, देयर इज अ लॉट ऑफ साइकोसोशल चेंजेस एंड अबव ऑल स्पिरिचुअल डेवलपमेंट. हो एक चीज है जो कोई भी कैलामिटीज में, चाहे वो कोरोना हो, चाहे कोई और टाइप की कैलामिटी हो, चाहे फैमिलियल कैलामिटी हो, देयर इज ओनली वन पावर विच गिव्स यू अ स्ट्रेंथ एंड दैट इज सुपर पावर. This superpower, there is no andhashraddha about it, but believing in superpower in a logical, spiritual way, this is the age to inculcate that sanskar in your child. Okay? ये जगह पे वो सबसे ज्यादा, दुनिया का रिसर्च ये कह रहा है कि आप एडल्ट पॉपुलेशन ले लो और एडोलेसेंट पॉपुलेशन ले लो, स्पिरिचुअलिटी इज मोर deep rooted in adolescence compared to the adult. So this is the time where you can flourish this spirituality, which is going to give him strength throughout his life. We all know this. Okay? So, arbitrarily, agar ye pura dashak ki hum sochein, to adolescent ki jo growth hai, wo phases mein hoti hai. One thing is that ये फेजेस जो है वो काफी ओवरलैपिंग है, इसमें इसमें कोई वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन नहीं है. देयर इज अ लॉट ऑफ ओवरलैप अमंगस्ट द यू नो द स्टेजेस, बट देयर आर आर्बिट्रेरली थ्री स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट. द अर्ली एडोलेसेंस, ओके, फ्रॉम 10th ईयर स्टार्ट्स, पहले 10 साल कंप्लीट करने के बाद होता था, आज बच्चों की डेवलपमेंट जो है वो 9 साल के कंप्लीट होने के बाद दिखाई देने लगती है. ठीक है, तो 10th ईयर स्टार्ट होता है, जब से लेकर 13 कंप्लीट होता है तब तक अर्ली एडोलेसेंस बोलते हैं. 14th ईयर स्टार्ट होता है, वो 17 कंप्लीट होता है तब तक मिडल है, और 18th ईयर स्टार्ट होता है, जब से लेके 21 ईयर तक ये बच्चा लेट एडोलेसेंस. उसके बाद भी उसकी जो मेंटल मैच्योरिटी है, साइकोसोशियल मैच्योरिटी है, वो कंटिन्यूस रहती है, ब्रेन डेवलपमेंट कंटिन्यू रहता है अप टू 24-25. सो दे आर नोन एज यंग एडल्ट्स. ओके, सो दे ऑल आर टेकन टुगेदर. हम सब की साथ में बात करेंगे. ये मैच्योरिटी का पूरा पूरा आधार काफी कुछ बच्चे में खुद की पर्सनालिटी में होता है, और बहुत कुछ फैमिली एनवायरमेंट होता है. कोई कोई बच्चे फैमिली में सिर्फ अकेले बच्चे हैं, उसको बहुत पैम्परिंग हो रहा है, तो वो बबल बेबी टाइप के हैं या हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग है, तो वो बच्चे मैच्योर होने में थोड़ा ज्यादा टाइम भी ले सकते हैं. कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो जिनके घर में उसके बाद में दो बच्चे या एक या तीन चार कजिन्स होते हैं छोटे, उससे छोटे, तो ये बच्चे जैसा थोड़ा सा बड़ा हो, तू बड़ा तुझे समझना है, उसकी मैच्योरिटी थोड़ी जल्दी आती है. या फिर बिल्कुल अपोजिट, इन एडोलेसेंस के घर में उससे बड़े बच्चे होते हैं, यंग एडल्ट्स या लेट एडोलेसेंस, उसके कजिन्स होते हैं, भाई बहन होते हैं, ये बच्चा भी हो सकता है कभी कभी जल्दी मैच्योर हो जाए क्योंकि उसका एक्सपोजर ज्यादा होता है. नाउ सिंपल से कुछ कैरेक्टरिस्टिक, कुछ क्वेश्चन ये भी थे कि हमें उसके मेंटल डेवलपमेंट के बारे में बताना. तो ये जो मेंटल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है ना, तो वो हमें ऐसे दिखाई नहीं देता है, लेकिन उनकी बिहेवियर जो है वो एक्सटर्नली हमें थोड़ा पता चलाती है कि ये अर्ली एडोलेसेंस के फेज में चल रहा है. ये अर्ली एडोलेसेंस वाले जो बच्चे होते हैं ना, दे आर क्लोजर टू चाइल्डहुड, तो उसमें काफी कभी कभी, खास करके व्हेन दे आर अंडर स्ट्रेस, जब बहुत गुस्से में होते हैं या मेंटली बहुत डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो दे शिफ्ट बैक टू childish behavior, छोटे बच्चे की तरह बिहेव करने लगते हैं. This is the phase where they have started growing. उनकी changes शुरू हो गई है, तो उसको समझ में आता है कि I am a different person. I am not extension of my parents. तो ये बच्चे अपनी personality के बारे में सोचने लगे हैं, औरों के बारे में सोचने लगे हैं, तो ये बच्चे argument करते हैं. Actually, these are not argument, these are reasoning. What is it?
आप बोलेंगे कि भैया वो एक्सप्लोर करना चाहते हैं कि एक्चुअल मैटर क्या है. आप बोलेंगे तुझे ये शर्ट नहीं पहननी है बेटा, ये नहीं है शर्ट पहनो. बोलेगा क्यों, मुझे ये शर्ट ज्यादा पसंद है, मैं क्यों नहीं पहनू. फिर आप बोलेंगे तो आपका पहला रिएक्शन तो ये आएगा, मैं बोलती हूँ ना तेरे लिए ठीक नहीं है, ज्यादा आर्ग्यूमेंट मत कर और ये पहन के जा. यहाँ पे बच्चा की पर्सनालिटी थिंकिंग हमने कर्व कर दिया. आप अगर उसे कोई चॉइस दे रहे हो कि इस ये नहीं ये पहनो, इसके पीछे कोई लॉजिकल रीजन तो होगा. आप वो लॉजिकल रीजन फ्रेंकली इससे डिस्कस करो, ठीक है वो वाली शर्ट छोटी हो गई है या बहुत पुरानी हो गई है या आपको अभी फिट यानी ज्यादा टाइट आ रही है, तो आप ये वाली शर्ट पहनो, ये ज्यादा शूट होती है आपको, बहुत प्यारे लगते हो इसमें. There must be some reason, no? तो आप वो लॉजिकल रीजन उसे समझाओ तो रीजनिंग उसका जो है वो रीजनिंग पावर उसका फ्लरिश होगा. वो समझेगा लॉजिकल रीजन बिहाइंड एवरी एक्शन, he will try to understand and then gradually उसका रीजनिंग होगा. They are argumentative but actually it is reasoning. Then they have started growing up. तो उसे लगता है मैं एक अलग पर्सनैलिटी हूँ, मेरी प्राइवेसी होनी चाहिए. अब तक जो बच्चे हमारे साथ अपने ही हमारे साथ सोने की जिद कर रहे थे वो अभी अकेले सोने की जिद करते हैं, अपने बेडरूम में बंद रहते हैं. अगर हम नॉक किए बगैर बेडरूम में घुस जाएंगे तो दे वोंट लाइक इट, मम्मा नॉक तो करो. फिर कभी कभी बाथरूम में ज्यादा टाइम लेते हैं, ठीक है वो खुद का काम हमेशा खुद करना चाहते हैं. तो ऐसी चीजों में उनको ऐसा लगता है कि हम उसको बेबी की तरह ट्रीट कर रहे हैं. अगर उनका काम हम करने जाएंगे तो उसे लगता है बेबी की तरह. They may say, I am not a baby, mama, anymore. I am not a baby anymore. So, ye bhi kabhi kabhi bolenge. So, they have started finding the, they become self-conscious. Ye unko physical growth ekdam jaldi chalu ho jata hai. Aur suddenly. Aur wo uneven hota hai. To jo hands hai, feet hai, wo uska size jaldi badhti hai. Shoes ki size badal jayegi, pehla pehla. Lekin, baat mein jo hai, wo cheez hai, वो नहीं वो इसे एडप्ट नहीं हो सकते हैं. कभी कभी क्या होता है ब्रेसमेंट डेवलप हो जाता है, ठीक है तो दे बिकम वेरी कॉन्शियस. हाँ कभी कभी लड़कियां उनका ब्रेसमेंट जल्दी डेवलप हो गया तो दे ट्राई टू हाइड इट. कभी कभी इफ दे एवरीबॉडी हैज दैट बट शी डजंट हैव इट शी विल ट्राई टू रिवील इट. ओके सो दिस इज हाउ इट गोस एंड सो दे बिकम वेरी सेल्फ कॉन्शियस. उनको लगता है सब उन्हीं को देख रहे हैं. तो कभी कभी ये टाइम पे वो ज्यादा सोशली मिंगल होने में हेजिटेट हो, कभी कभी फैमिली फंक्शन में आने से इनकार करे क्योंकि उनको कभी उनके पास राइट काइंड ऑफ अ ड्रेस नहीं है ऐसा भी उनको लगेगा. तो ये चीजें हो सकती है. हा? और फिर ये एक इम्पॉर्टेंट चीज ध्यान में रखनी है कि उसका ब्रेन जस्ट डेवलप होना शुरू हुआ है. सबसे पहले क्या डेवलप होता है कि इमोशनल सेंटर, सेंटर फॉर इमोशंस. तो जो इमोशंस आते हैं ना, सैडनेस बहुत जल्दी आ जाती है, बहुत डीप आती है. एंगर बहुत जल्दी गुस्सा आता है. देयर वाज अ क्वेश्चन, मेरा बच्चा बहुत गुस्सा करता. मैं आपको समझाऊंगी नॉर्मल गुस्सा कौन सा है बच्चों में जो एडोलेसेंस में दिखाई देता है और सीरियस वाला गुस्सा कौन सा है. तो गुस्सा होना ये उनके कंट्रोल में नहीं रहता. क्यों? क्योंकि इमोशनल सेंटर तो डेवलप हो गया है लेकिन उसको कंट्रोल कैसे करना है, वो सेंटर उसका डेवलप नहीं हुआ है. इसलिए कभी कभी आउट ऑफ प्रोपोर्शन उनका इमोशंस चलता है. बट दिस ऑल आर मूड स्विंग्स एंड विच लास्ट फॉर वेरी शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम. अब सेक्सुअल डेवलपमेंट के बारे में बात करें तो दिस इज द एज वेयर दे स्टार्ट टेकिंग इंटरेस्ट इन द ऑपोजिट सेक्स. कभी कभी लड़कियां 13-14 साल की उम्र में उनको स्ट्रॉन्ग क्रश हो सकता है. लड़कों को ये उम्र में जनरली थोड़ा सा क्यूरियोसिटी होता है कि भाई जैसे और दिस इज द एज वेयर दे मे स्टार्ट लाइकिंग सम एक्टर्स. ठीक है करीना कपूर, कैटरीना कैफ, प्रोबेबली यू नो देयर आर मेनी मोर आउट देयर. सो दे मे यू नो स्टार्ट लाइकिंग सम ऑफ देम. द गर्ल्स मे सलमान खान और ऋतिक रोशन, दे मे सो मच अडोर देम. देयर मे बी अ लॉट ऑफ पिक्चर्स. कोई स्पोर्ट्स पर्सन है, विराट कोहली है या कोई भी है, तो बहुत ज्यादा उनके पोस्टर्स भी अपने रूम में लगा लेते हैं. दे स्टार्ट आइडल वर्शिपिंग. They start thinking themselves in that particular way. Lekin this is just a fascination. वो चला जाता है. अगर हम सोचेंगे तो हमको भी पता चलेगा
कि भाई जब मैं भी यंग था तो कभी कभी रेखा का फोटो मेरे अपने या अमिताभ बच्चन का फोटो मेरे कपबोर्ड में रखता था, तो ये होता है. दिस इज द एज वेयर देयर इज अ फैसिनेशन फॉर द अपोजिट सेक्स एंड सम क्रश. मिडिल एडोलेसेंस जो है वो बिल्कुल बीच का पीरियड है, वो ना ही तो चाइल्डहुड के नजदीक है ना ही एडल्टहुड के. सो दिस आर रियल टेरिबल टीम. कुछ टेरिबल यहाँ नहीं है, बेचारे वैसे ही बदनाम हो गए हैं. बस आप समझ लो वो क्या है. दिस इज द मोस्ट फैसिनेशन ऑफ डेवलपमेंट, फैसिनेटिंग फेज ऑफ डेवलपमेंट. यहाँ पे सब कुछ पीक पे है, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट पीक पे है, हॉर्मोन्स आर ऑन द पीक, ठीक है, पर्सनालिटी डेवलपमेंट इज ऑन द पीक. वो सब कुछ दुनिया के साथ आपको कंपेयर करने लगे हैं. अब तक आपको वो हीरो या हीरोइन मान रहे थे पेरेंट्स और मदर और फादर को, अब उनको लगता है कि नहीं ये इसका फादर है, ये तो ऐसा है, मेरे पापा में ये नहीं है. तो दे में क्वेश्चन योर अथॉरिटी. आपको तो भी आपको आपको भी ये आप में भी तो ये नहीं है, उसके पापा ये करते हैं. वी फील हर्ट, लेकिन दिस इज जस्ट अ पासिंग फेज. हम उसे लॉजिकली समझाएंगे तो वो समझ जाएगा कि दिस आर द पर्सनालिटी डिफरेंसेस, ठीक है. तो दिस इज द पॉइंट वेयर द पेरेंटल कॉन्फ्लिक्ट्स आर एट द पीक. मैंने बोला एवरीथिंग इज द पीक, ठीक है. दे हैव मोर इंक्लाइनेशन टुवर्ड्स द पीयर ग्रुप इस पर्टिकुलर एज. उनको लगता है कि मुझे पेरेंट्स समझ नहीं रहे हैं, मेरे जो प्रॉब्लम्स है वो मेरे फ्रेंड्स ज्यादा मुझे समझते हैं क्योंकि उनको भी सिमिलर प्रॉब्लम है. दे ओपन अप विद देयर फ्रेंड्स, दे मिंगल विद देयर फ्रेंड्स, दे सिंबॉलिकली मूव अवे फ्रॉम यू, एक्चुअली दे आर विथ यू. लेकिन हमको लगता है मेरे साथ टाइम स्पेंड नहीं करेगा, अगर थोड़ा सा फ्री टाइम मिला अपने फ्रेंड के साथ फोन पे लग जाएगा, चैटिंग करने लगेगा, मुझे नहीं बात करता है, मेरे से टाइम नहीं स्पेंड करता है. सो दिस इज अ नॉर्मल पार्ट ऑफ डेवलपमेंट. अगर हम भी थोड़ा सा फ्रेंडलीनेस डेवलप करें तो हमारे साथ भी बच्चा बैठ सकता है, ठीक है. यहाँ पे सेक्सुअल डेवलपमेंट एट द पीक, सेक्सुअल अर्ज आ सकता है क्योंकि हॉर्मोन्स आ रहे हैं पीक. तो अगर लड़का लड़की अकेले हैं और कुछ जैसे कहते हैं बिल्कुल बड़ा सा इंपल्स आ गया, देयर इज अ चांस दे मे इंडल्ज इनटू अ रैश इररिस्पॉन्सिबल सेक्सुअल एक्ट. ये उम्र है जहां पे सबसे ज्यादा ऐसे चांसेस रहते हैं क्योंकि इंपल्स स्ट्रांग है, इंपल्स कंट्रोल नहीं हो रहा है. और दूसरा है फैंटम थिंकिंग. उनको लगता है कि अगर मैं रैश ड्राइविंग करूंगा तो और किसी का एक्सीडेंट होता है, मुझे नहीं होगा क्यों, मेरा तो बहुत कंट्रोल है, मुझे कोई हैजार्ड भी हो सकता है, मुझे HIV नहीं हो सकता, मैं मुझे प्रेगनेंसी नहीं हो सकती, किसी को भले ही हो. तो दे नो इफ दिस इरिस्पॉन्सिबल एक्ट, इफ दे इंडल्ज इनटू सच इरिस्पॉन्सिबल एक्ट, मैं सिगरेट पीऊंगा तो मुझे कैंसर हो सकता है, उसको ये समझ है, मालूम है. लेकिन दे विल थिंक के वो कैंसर ना 60-70 साल के 60-70 इयर्स पे होगा, आज तो नहीं ना, लेट मी एंजॉय, लेट मी शो दैट आई एम अ मैचो मैन. सो दिस इज हाउ दे डू. दिस इज मिडिल एडोलेसेंस, द मोस्ट इंपॉर्टेंट फेज ऑफ रिस्टेकिंग बिहेवियर एंड द मूड स्विंग्स आर एट द पीक. ठीक है, बहुत ज्यादा गुस्सा होना, बहुत आर्ग्यूमेंट करना, हाँ घर छोड़ के चला जाना, ऐसी चीजें बहुत ये उम्र में होती है. अब लेट एडोलेसेंस जो है ना उसमें थोड़ा सा फिजिकल ग्रोथ जो है वो धीरे धीरे स्टेबल हो जाता है. इसकी वजह से बच्चे का थोड़ा सा इंटरनल स्ट्रगल भी स्टेबल होने लगता है. हॉर्मोन्स ऑल्सो आर ऑन द प्लेटो, दे आर देयर बट ऑन द प्लेटो, जो सर्च था वो नहीं है, तो थोड़े थोड़े गंभीर होने लगे हैं. दे आर नियरर टू द एडल्टहुड. This again depends on how much environmental maturity they are getting. Okay? So they may start planning about their future. मैं क्या बनना चाहता हूँ, मेरा inclination क्या है. This is the time where you can discuss about their passion, their liking, their ideas regarding the life. And this is the time where they think about others. आपके बारे में सोचने लगेंगे. ये उम्र में वो सोचेंगे मेरी मामा बहुत स्ट्रगल कर रही है या मेरे पापा पूरा दिन मेहनत करते हैं जब जाके ये सब हो रहा है. तो दे ट्राई टू थिंक अबाउट द अदर्स,
this is the time where they can be your best friend. This is the time where you can share with them the financial problems of our home or other problems of your home. Of course, it's always not good to share the internal conflicts amongst the parents with the adolescents at that point of time. And never ever reveal that these conflicts are there amongst you, because this is the phase where they are inculcating the family values and their future marital life observing you too. Okay, so this is what we will be careful about. Now, मैं अगर आपसे कुछ बोलूं कि कम्युनिकेशन इज द ओनली एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ एडोलेसेंट पेरेंटिंग, तो बिल्कुल भी एग्जाजरेशन नहीं है. बातें करने की सबसे ज्यादा जरूरत एडोलेसेंस के साथ है, ठीक है, लेकिन कैसे बातें करें? बच्चा बहुत बिजी रहता है या जब भी बात करना शुरू करता है तो हम उनको कुछ ना कुछ क्रिटिसिज्म हमारा चालू हो जाता है, क्योंकि हमको लगता है कि बच्चे को सुधारेंगे कौन, हम ही ना. तो अवर टेंडेंसी इज लाइक कि ये मत करो, वो मत करो, ये ठीक नहीं है, ऐसा कभी मत करना. तो ये जब होता है देन द चिल्ड्रन दे सेक्लूड देमसेल्फ, वो बात नहीं करेंगे आपसे. तो कैसे बात कर सकते? सबसे पहले तो क्योंकि ये बच्चे अपने में काफी बिजी रहते हैं, अपने फ्रेंड्स में बिजी रहेंगे, अपनी लाइफ में बिजी रहेंगे, तो जब भी कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है तब आप उसके साथ बात करो. कोई भी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, आप साथ में डिनर टेबल अरेंज कर सकते हो, साथ में कुकिंग कर सकते हो, साथ में छोटी छोटी गेम्स घर में खेल सकते हो, वो टाइम पे कम्युनिकेशन कर सकते हो. लेकिन वो कम्युनिकेशन के टाइम पे हमें शुरुआत करनी है उनके लाइकिंग के सब्जेक्ट से. अरे वाह, आज तो तू बहुत अच्छी दिखती है, आज तेरा वाला ये वाला ड्रेस तुझे बहुत सूट होता है, दिस हेयर स्टाइल लुक्स यू, यू नो, मेक्स यू, यू नो, गिव्स यू अ लुक कि आप रियली हैंडसम लग रहे हो. हाँ बेटा, आई एम सो प्राउड ऑफ माय हैंडसम बॉय. दिस इज हाउ यू कैन स्टार्ट. क्रिकेट में इंटरेस्ट है, क्रिकेट से स्टार्ट करो. वंस दे आर ड्रैग्ड इन द कन्वर्सेशन, आप उनकी बातें सुनो. टॉक लेस, लिसन मोर. बिल्कुल क्रिटिसिज्म, एडवाइस, प्रीचिंग को साइड पे रखो और किस प्रिंसिपल को ध्यान में रखो, कीप इट शॉर्ट एंड स्वीट. जो आपको कहना है कुछ ही वर्ड्स में और प्रीसाइज बात करके छोड़ो, फिर उसको बोलने, उसके क्या लाइकिंग्स है, क्या सोचता है वो इसके बारे में. एक बार आपने वो सीड्स डाल दिए तो उसको डेफिनेटली वो उसके ऊपर विचार करेगा और एक्ट भी करेगा, लेकिन आपकी थोड़ी पेशेंस होनी चाहिए. सो लेट देम टॉक, लिसन मोर. व्हेन इन कॉन्फ्लिक्ट्स, देयर वाज अ क्वेश्चन, बहुत ही घर में कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, होता है ना, कॉन्फ्लिक्ट होएगा. और कम्युनिकेशन में सबसे ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट वर्बलाइजेशन इज समथिंग. यहाँ पे हमें ध्यान में रखना है कि बच्चे को इमोशंस बहुत है, क्राउडिंग ऑफ इमोशंस, वो इमोशंस को कंट्रोल भी नहीं कर पा रहे हैं. At the same time, he is not able to verbalize those emotions in a proper way. ठीक है, उनके पास right kind of the words for a right kind of the feeling at the right time नहीं आता है. वो thinking power develop नहीं हुई है. इसीलिए वो जो बोलते हैं इसके ऊपर काम ध्यान दो. वो क्या feel करते हैं, उसके face, facial expression, उसकी plight, उसका tension, उसको क्या है? Behind those words, what sort of a feeling he has or she has, वो सोचने की कोशिश करो. उसे कहते हैं active listening. ठीक है, तो हम generally parents का ऐसी tendency है, उनके बोलने पे ज्यादा ध्यान देते हैं और कोई एक word पकड़ के चले जाते हैं. अरे मम्मी के साथ ऐसा कोई बात करते हैं क्या, डैडी को इस तरह से बिहेव करते हैं क्या, समझ में नहीं आता है, say sorry बोल. This is your child will go away. He will not say sorry. I tell you. तो ये नहीं कहना है. इससे अच्छा है जब बच्चा गुस्सा करता है या कुछ स्ट्रगल हो रही है तो सबसे ज्यादा मैं सही तू गलत वो वाली बात छोड़ो, पावर स्ट्रगल नहीं है. ज्यादा आप बच्चे को बोलो, सुन लो और फिर बोलो, बेटा मुझे लगता है आप बहुत स्ट्रेस में है, गुस्सा आ गया है क्या? चलो कोई बात नहीं, बैठो शांति से, पानी पीते हैं ठंडा. चल मैं आपकी फेवरेट चाय बना के देती हूँ, हम दोनों माँ बेटे बैठ के पियेंगे या हम फैमिली बैठ के पियेंगे और फिर आप शांति से बताओ.
आपको क्या प्रॉब्लम है, आई कैन अंडरस्टैंड आपको बहुत स्ट्रेस हो रहा है, बस इतना सा अंडरस्टैंडिंग। और वो जो आया था एफर्वेसेंस धीरे धीरे डाउन हो जाएगा। दिस विल हेल्प योर चाइल्ड टू कोप अप विद द इमोशंस, और वो बाहर जाके मारा मारी नहीं करेगा, गुस्सा नहीं करेगा, वो वहां भी एफर्वेसेंस कैसे डाउन करना है वो सोचेगा। तो दिस इज हाउ यू कैन अवॉइड द कॉन्फ्लिक्ट और यू कैन सॉल्व द कॉन्फ्लिक्ट। एक चीज हमेशा ध्यान रखो, जब हम टाइम नहीं है हमारे पास, बहुत कम टाइम है, वो टाइम पे आप बिल्कुल भी आर्गुमेंट मत पढ़ो आपके बच्चे के साथ। आपको मैं चैलेंज करती हूँ, दोनों साइड पे बहुत ही दुख लेके आप जाने वाले हैं, ये कभी नहीं होना चाहिए। सो ऑलवेज बाय सम टाइम, अगर आपको लगता है कोई इंपॉर्टेंट इश्यू लेके वो आया है, आप कह सकते हैं बेटा आई कैन अंडरस्टैंड यू वॉन्ट टू डिस्कस सम इम्पोर्टेंट इश्यू विथ मी, बट बेटा कैन वी टॉक इन द इवनिंग, आई विल बी टोटली फ्री, ये टाइम पे मैं बिल्कुल आपके साथ बैठ जाऊंगी या बैठ जाऊंगा और आप मुझसे बात करो। एंड देन कीप योर प्रॉमिस, दे आर गोइंग टू रिवील ऑल दोस प्रॉब्लम्स एंड वरीज विद यू, द कंसर्न्स, दोस कंसर्न्स मे बी सिली फॉर यू बट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर चाइल्ड, सो बाय सम टाइम। एंड कभी कभी लगता है कि बहुत गड़बड़ हो रही है, तो अनदर वे ऑफ कम्युनिकेशन करो, आप मैसेज लिखो, आप चिट्ठी लिखो और अपना प्रॉब्लम उनको सुनाओ, उनका प्रॉब्लम समझे हैं आप वो समझाओ। एंड देन समटाइम्स अ सेंस ऑफ ह्यूमर, थोड़ी सी हंसी मजाक, थोड़ा सा यू नो जिसे कहते हैं ह्यूमर, इट हेल्प्स टू कम्युनिकेट विद योर एडोलेसेंस टू द ग्रेट एक्सटेंट। एक्चुअली पेरेंटिंग एन एडोलेसेंट टेक्स होल डे, पूरा दिन अगर मैं आपके साथ डिस्कस भी करूँ ना तो भी हमारा डिस्कशन अधूरा रहता है। जब अगर मैं आपके सामने होती या हम इंटर जो इन पर्सन डिस्कशन चलता तो देयर वुड हैव बीन अ लॉट ऑफ डिस्कशन एंड लॉट ऑफ इंटरेक्शन, बट अनफॉर्चुनेटली वी हैव जॉइन थ्रू द वर्चुअल प्लेटफॉर्म, सो आई विल ट्राई टू गिव सम बेसिक कंसेप्ट्स टुडे, मे बी योर क्वेश्चंस मे बी सॉल्व लेटर ऑन इफ यू पोस्ट मी your questions, whenever I get my time, I will definitely give the answers to those questions. So now, एक important part पे हम discussion कर लेते हैं। देखिए, ये adolescent brain है, it's a beautiful figure which shows adolescent development. जो पीड़ा part है, वो immature brain है, gradually वो blue हो रहा है। आप देख रहे हैं, बच्चे का brain है ये पीला वाला part, ये adolescent का brain है। भी काफी कुछ पीला वाला पार्ट है। तो ये जो ब्लू वाला पार्ट है, दिस इज सेंटर फॉर इमोशंस, और दिस जो ये पीला वाला पार्ट है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स, दिस इज अ सेंटर टू कंट्रोल द इमोशंस। आप देख रहे हैं वो डेवलप नहीं हुआ है, वो ब्लू नहीं हुआ है, वो ब्लू होते होते 20 साल के बाद होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू हुआ है, 24-25 साल लगाता है वो। तो ये इमैच्योरिटी की वजह से द चाइल्ड बिकम्स इंपल्सिव, ठीक है, there is a chance of high emotionality, poor emotion control, high jaise kehte hai na sensation seeking, instant gratification, abhi chahiye mujhe ye khane ka man hua abhi kabhi khane na, theek hai mujhe bas speed mein bike chalana hai jisme wo thrill aati hai usko control nahi kar payega. So what is actually the result? The result is risk-taking behavior. The adolescents may indulge into risk-taking behavior like dangerous driving with mobile phone, substance abuse, dangerous dieting. हर एक गर्ल को ऐसा लगता है मैं मोटी हूँ, और हर एक बॉय जो है सिक्स पैक एप डेवलप करने की कोशिश करता है, तो दे में टेक अप अ रॉन्ग काइंड ऑफ डाइट, पूरा पूरा दिन स्टार्व करती है, भूखी रहती है, खाना नहीं खाती है, या डिफरेंट काइंड ऑफ द फूड लेने लगती है, या बॉयज जो है ना जिम में से जो एंड्रोजन वाले फूड पैकेट मिलते हैं वो खाएंगे, मसल डेवलप जो करना है। सो डेंजरस डाइटिंग, अनप्रोटेक्टेड सेक्स, दे मे बी इंडल्जिंग इन टू आउट ऑफ नेगेटिव पीयर प्रेशर समटाइम्स, द बुलिंग, गैंग वायलेंस, एंड वॉचिंग पोर्नोग्राफी, दिस आर सर्टेन वेरी सीरियस इश्यूज विच दे मे इंडल्ज इन टू। तो हम पेरेंट्स उसके लिए क्या कह सकते हैं? देखिए, ऐसा रिसर्च बोलते हैं, और ये बहुत सालों का एक्सपीरियंस भी दिख रहा है,
कि जब देयर इज अ पॉजिटिव कनेक्टेडनेस विथ द एडोलेसेंस, हमारा पॉजिटिव कनेक्टेडनेस एडोलेसेंस के साथ होता है, तो एडोलेसेंट बच्चा, देयर आर, जैसे मैंने बताया व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ पॉजिटिव पेरेंटिंग, सबसे उसमें मैंने लाल अक्षर में लिखा था लेस चांसेस ऑफ रिस्क टेकिंग, और ये कनेक्टेडनेस हम कैसे डेवलप कर सकते हैं। एक बहुत छोटी सी टिप है, आपको लगे कि इसमें क्या बड़ी बात है, लेकिन हम नहीं कर पा रहे हैं। आप देख रहा, ऐसा पाया गया है कि वी हैव टू बी विद एडोलेसेंट एटलीस्ट 4 times इन अ डे। अगर हम बच्चे के साथ बिल्कुल वार्मथ से, प्यार से ये 4 times पे रहते हैं, तो आपका बच्चा आपके साथ कनेक्टेड रहता है। सबसे पहला है जब वो उठते हैं। मैं आपको बताऊं कॉमन सिनेरियो घर घर में, मॉर्निंग टाइम इज द वर्स्ट टाइम, बहुत शाउटिंग होता है, बहुत टेंशन होता है, क्योंकि दिस चिल्ड्रन दे आर लेट स्लीपर्स एंड लेट राइजर्स, और हमें उनको जल्दी उठा देना पड़ता है, दिस इज एडोलेसेंट साइकिल, उनको नींद लेट आती है, वो लेट उठते हैं, तो मॉर्निंग में उठने में उसे सबसे ज्यादा दिक्कत है, और पेरेंट्स चलो उठो 5 minutes, 10 minutes, 10-20 minutes चलती जाती है, बहुत शाउटिंग, तो वो टाइम पे हमें संभालना है, 10 minutes के पहले जाके बच्चे को बोलना है सर पे हाथ हिला के, बेटा चलो 10 minutes में आपका ऑनलाइन क्लास का टाइम हो जाएगा, हाँ आपको उठना है बेटा, चलो थोड़ा सा उसका ब्लैंकेट ठीक करो, फिर 5 minutes के बाद वापस जाओ, चलो बेटा अब उठना है, हाँ उसके बाजू में बैठो, आराम से बात करो, कितना अच्छा बेटा लास्ट कल को तो आपने कितना अच्छा किया था क्लास में परफॉर्म, चलो आज भी आपको है ना यही करना है, या फिर आप कुछ अच्छी वाली पॉजिटिव टॉक करके उठे उठाएंगे, पूरा दिन उसका अच्छा जाएगा। एंड देन व्हेन दे गेट फ्री, देखिए स्कूल बच्चा अभी नहीं जा रहा होगा, घर से पढ़ रहा होगा, लेकिन ऑनलाइन क्लास में साथ में रही है, दिस इज द टाइम, दिस इज द अपॉर्चुनिटी वेयर यू कैन ऑब्जर्व योर चाइल्ड, हाउ डज ही लर्न, यू कैन ऑब्जर्व योर चाइल्ड व्हाट आर द डिफिकल्टीज ही इज फेसिंग इन द स्कूल लर्निंग, ओके उनके साथ रहिए, उसके बाद आप उसके साथ बात कर सकते हैं, एटलीस्ट 1 time एक बार साथ में खाना खाओ, और वो टाइम पे ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, ये गलत हो गया, नहीं, कुछ ह्यूमर, कुछ फ्रेंडली बातें, कुछ हंसी खुशी की बातें, एंड फाइनली बी विद देम व्हेन दे गो टू स्लीप। उनको कभी कभी हमें लगता है बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन जब वो सोने जाते हैं तो उनके पास जाके थोड़ी देर उनके साथ उनके बेड में लेट जाइए, कुछ अच्छी वाली बात करें, हाँ कुछ बात करें जो उसके बचपन की थी, जो उसे प्लीज करेगी, दिस इज वेरी वेरी सूदिंग टू एडोलेसेंट, वो पूरी नाइट बहुत आराम से सो जाएगा और दूसरे दिन दुनिया से लड़ने के लिए तैयार हो जाएगा। दूसरी बात है मॉनिटरिंग। मॉनिटरिंग क्या है, वो किसके साथ जा रहे हैं, WWW अप्रोच, वो किसके साथ जा रहे हैं या किसके साथ बातें करें, उसका फ्रेंड सर्कल क्या है और फ्रेंड सर्कल की बैकग्राउंड क्या है, कुछ फ्रेंड्स के साथ होते हैं या आपके साथ नहीं होते तो क्या कर रहा है, पबजी खेल रहे हैं, मोमो गेम खेल रहे हैं, कोई पोर्नोग्राफी देख रहे हैं, वेयर दे आर, कौन सी साइट विजिट कर रहे हैं, एंड वो कब कब फ्री हो रहे हैं, ये सब मॉनिटरिंग आप रखना है, हा? तो ये है कनेक्टेडनेस, उसकी स्कूल में क्या हो रहा है, वो कौन से सब्जेक्ट में बहुत एंजॉय कर रहा है, हम वो देखते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में वीक हो, वो वीक नहीं है, उसको वो सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा है, बच्चा पढ़ता नहीं है, देयर इज अ कंप्लेंट, अब बच्चा पढ़ता नहीं है ऐसा नहीं है, ये बच्चे जानते हैं, कोई भी बच्चा खुद ब खुद फेल होना नहीं चाहेगा, कोई भी बच्चा खुद ब खुद कम मार्क्स लाना नहीं चाहेगा, प्रॉब्लम क्या है, आइदर वो ये सब्जेक्ट अंडरस्टैंड नहीं कर पा रहा है, या तो फिर उसे कुछ भी इंटरेस्ट नहीं आ रहा है ये सब्जेक्ट, ठीक है, या कोई टाइप की लर्निंग डिसेबिलिटी है आपके बच्चे में, हो सकता है ये सब चीजों का उपाय हो सकता है, तो व्हेनेवर योर चाइल्ड हैज अ डिक्लाइनिंग स्कूल परफॉर्मेंस देयर आर मल्टीपल रीजंस, ट्राई टू एक्सप्लोर देम, और सबसे बड़ी बात वो कौन सी चीजें अच्छी करता है वो हम ज्यादा अप्रिशिएट नहीं करते, वो भी देखें कि कौन सी चीज में वो ध्यान लगा के जा रहा है, आगे बहुत खुशी खुशी पढ़ रहा है, इंटरेक्ट कर रहा है, तो वो अगर हम देखेंगे तो आप अपने बच्चे का पोटेंशियल देखिए, उसे पॉजिटिव पेरेंटिंग करवा के उसमें आगे ले जाएंगे।
every child has a different abilities and different capacities to flourish. वो हमें कैपेसिटी को आगे ले जाना है. That is it, है ना? मीडिया का सबसे बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है आजकल, पूरा सब कुछ ऑनलाइन, एजुकेशन भी ऑनलाइन, सब कुछ ऑनलाइन. ठीक है, रिक्रिएशन भी बाहर नहीं जा पा रहे हैं, ऑनलाइन. ठीक है, घर में कोई इंटरेक्शन नहीं हो रहा है, सब घर में है, एक दूसरे को अवॉइड करना है तो भी ऑनलाइन. तो सब चीजें ऑनलाइन, फूड ऑर्डर करना है, ग्रोसरी ऑर्डर करनी है ऑनलाइन, शॉपिंग ऑनलाइन, सो एवरीथिंग इज ऑनलाइन टुडे. सो व्हाट वी हैव टू डू, अ सिंपल फ्यू टिप्स. देयर आर अ लॉट ऑफ, दिस इज मोर देन, एवरी टॉपिक इज मोर देन 2-3 आवर्स वर्कशॉप, बट मैं बिल्कुल सिंपल सी बात करूंगी. मीडिया लिटरेसी हैज टू बी इंकल्केटेड राइट फ्रॉम द अर्ली एज. क्या देखना चाहिए, कौन सी वाली चीज क्यों दिखा रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट दिखा रहे हैं फेयरनेस क्रीम की, तो वो क्यों दिखा रहे हैं? डू यू थिंक कोई फेयर बन जाएगा फेयरनेस क्रीम लेके? 50 रुपए की क्रीम से अगर कोई फ्रेश फेयर बनता है तो पूरी दुनिया में कोई काला होएगा ही नहीं. ठीक है, तो वो क्यों ऐसा दिखा रहा है? वो दिखा रहा है कि ये क्रीम लगाने से साइड इफेक्ट क्या होगी, नहीं. तो जब हम क्रिटिकल थिंकिंग उनमें इंकल्केट करते हैं, व्हाई डू दे एडवर्टाइज सर्टेन प्रोडक्ट एंड व्हाट आर द इफेक्ट्स ऑफ दैट, तो वो हर बार वो सोचेंगे कि हाँ, जब एडवर्टाइज आती है, हाँ देखो उन्होंने ये एडवांटेज दिखाई है, लेकिन उससे क्या डिसएडवांटेज बनती है वो दिखाई है? नहीं. अगर हर बच्चा बूस्ट और बॉर्नविटा लेके बिल्कुल माइटी हो जाएगा सुपरमैन की तरह, तो हर पूरा जो ये जो वर्ल्ड है ना, वो सुपरमैन ही होएगा. आपको लगता है बूस्ट या बॉर्नविटा इतने महंगे हैं? एवरीबॉडी कैन अफोर्ड दैट. तो यू कैन इनकल्केट सर्टेन क्रिटिकल थिंकिंग इन देम. फैमिली मीडिया प्लान इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग. सबसे पहले आप सोचो आपके घर में मीडिया फ्री प्लेसेस होनी चाहिए. किचन में मीडिया नहीं, कोई भी बेडरूम में कोई डिजिटल मीडिया नहीं. फिर आप ही अपना कंप्यूटर बेडरूम में बैठ के चलाते हो तो बच्चा करेगा. ठीक है, तो कोई भी चीज अपने बेडरूम में नहीं. एक ड्राइंग रूम है, सिटिंग रूम है, फैमिली रूम है, जो भी आप बोलो, वहां पे आपका कंप्यूटर है, सबको विजिबल है, बड़ा सा स्क्रीन है, आप स्मार्टफोन के इसमें डेस्कटॉप आ जाता है, आप ले आ सकते हैं. बच्चा बड़े स्क्रीन पे देखेगा, आंख का प्रॉब्लम कम रहेगा और आपको समझ में आएगा बच्चा क्या कर रहा है. मोबाइल पे है तो पता ही नहीं चलेगा क्या कर रहा है. ठीक है, वो ऑनलाइन टीचिंग कर रहा है या पोर्नोग्राफी देख रहा है, वो भी आपको पता नहीं चलेगा. तो बड़ा सा स्क्रीन रखे, कॉमन प्लेस पे रखे, और आप भी अपना जब ऑफिस का काम करना है वही प्लेस पे बैठ के करिए. सो देयर इज अ फैमिली मीडिया प्लान, मीडिया फ्री प्लेसेस, मीडिया फ्री टाइम. खाना खाना है, सोने जाना है, रात को सोने से 2 घंटे पहले हो सके तो, और बहुत ज्यादा काम है तो एटलीस्ट 1 आवर. हाँ, तो वो तो आप मीडिया से दूर ही रहो, फैमिली टाइम करो. हाँ, और फिर एक संडे या एक कोई मीडिया फास्टिंग डे रखो फैमिली के लिए. पूरा दिन कोई भी मीडिया नहीं करेगा, खुद बैठ के मजा करेंगे, मस्ती करेंगे, इंडोर गेम्स खेलेंगे, कुकिंग करेंगे, कुछ भी करेंगे, होम टाइडिंग करेंगे, लेकिन मीडिया नहीं देखेंगे. दिस आर वेरी वेरी सिंपल टिप्स. ऑफ कोर्स दे आर डिफिकल्ट टू ऑब्जर्व ओनली एंड ओनली इफ यू आर नॉट रेडी फॉर दैट. Once you become ready for that, gradually, with the understanding amongst you and your child, gradually everybody will mold themselves in this, you know, routine. दूसरी बात है, parents को updated रहना चाहिए. हम उसको gift, कोई भी game जो होती है download करके दे देते हैं या उसके पैसे खर्च लेते हैं, लेकिन वो game में क्या है, PUBG actually क्या है? There is an age limit for every game. Do you know? There are many games which are available. But every game has an age limit. और वो भी उसका screen time भी बिल्कुल limited है. बच्चा घंटों PUBG खेलेगा वो नहीं चलेगा. There is an Indian Academy of Pediatric guideline for screen time. मैं आपसे share करूंगी, हम सब ने बनाई है वो guideline. There is a beautiful book from UNICEF. I will show you the reference. वो book आप देखिए, उसमें हर तरह की चीजें हैं. COVID time में आप अपने बच्चे को कैसे संभाल सकते हो. That book is for the parents and teachers. I will show you that book. बहुत अच्छी बात है. तो आप अपने को अपडेटेड रखो, पहले आप वो गेम देखो उसमें क्या आ रहा है. कभी कभी छोटे से बच्चे की किचन वाली जो गेम होती है ना, जो बार्बी गेम होती है, उसमें कभी कभी बीच बीच में पोर्नोग्राफी की पॉपअप्स होती है.
गंदे से मैसेजेस सेक्सटिंग पॉपअप होते हैं, बिल्कुल न्यूड पिक्चर पॉपअप होते हैं, कभी देखा है आपने? हाँ, आप देख लेना, ऐसे बहुत सी चीजें हैं। और जो भी नहीं कुछ पॉपअप होगा, आपका बच्चा क्यूरियोसिटी वाली एज में है, उसे देखेगा और वो उसे क्लिक भी करेगा, फिर आपको लगेगा पोर्नोग्राफिक एडिक्शन हो गया, बिल्कुल हो सकता है। तो दिस आर द सेफ्टी थिंग्स, देयर आर रियली गुड सेफ्टी एप्स। पहले डाउनलोड करो वो आपके स्मार्टफोन में, आपका स्मार्टफोन बच्चे के लिए स्मार्टफोन नहीं होना चाहिए पहली बात, और अर्ली एडोलेसेंट को तो बिल्कुल भी नहीं देना, ना ही मेरे हिसाब से तो मिडिल एडोलेसेंट को। ब्रेन की मैच्योरिटी जब आती नहीं है 18 साल तक तो बच्चे को, और जब तक उसको स्मार्टफोन की जरूरत नहीं है मत दो, और जब भी देते हो उसे स्क्रीन करके दो, जिसमें कोई हार्मफुल ऐप डाउनलोड नहीं हो सकती, जिसमें बच्चा कहाँ कहाँ जा रहा है आप उसे देख सकते हो, ठीक है। और पहले से कुछ कंडीशनिंग होनी चाहिए। अगर आपके बच्चे के पास कंप्यूटर नहीं है, आप बाय करो, मेरी ये विनती है। अगर आप अभी नहीं बाय कर सकते हो तो आपका स्मार्टफोन में आपका बच्चे का टीचिंग करवाओ, जिसमें आप ऑब्जर्व कर सकते हो। दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कार्टून आई शो टू एवरी पेरेंट। व्हेन यू वांट योर चाइल्ड शुड यूज लेस टाइम ऑन मोबाइल, इट इज यू हू हैव टू कर्टेल योर टाइम ऑन मोबाइल। फिर दो चीज ध्यान रखो, जब बच्चा कंप्यूटर पे बैठा है, दिस इज द पोस्चर ही शुड अडॉप्ट, हाँ, पीछे बराबर देख के उसकी लेवल में आनी चाहिए। दिस फिगर आई विल शेयर विद द प्रिंसिपल, दिस इज अ वेरी गुड फिगर, यू कैन कीप इन योर होम, एंड दिस इज द सिटिंग पोस्चर, एंड दिस इज अ राइट वे ऑफ लर्निंग। अगर मोबाइल से कर रहा है तो दिस इज द राइट वे ऑफ होल्डिंग द मोबाइल। 20-20-20 का रूल फॉलो करो, तो एवरी 20 मिनट्स 20 मीटर्स अवे आप खिड़की के बाहर देखो, एवरी 20 मिनट्स खिड़की के बाहर, कितने टाइम के लिए? 20 सेकंड। ये हम ऑनलाइन क्लासेस में भी कर सकते हैं। एवरी आफ्टर एवरी ऑनलाइन क्लास आई एम श्योर देयर इज अ ब्रेक। व्हेन देयर इज अ ब्रेक योर चाइल्ड शुड बी 100% ऑफ स्क्रीन। वो टाइम पे वो टीवी भी नहीं देखना चाहिए और कोई स्क्रीन पे काम नहीं, बिल्कुल ऑल द स्क्रीन शुड बी ऑफ। देयर आर अ लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ मीडिया रिलेटेड इश्यूज वी आर एनकाउंटरिंग डे बाय डे। देयर इज अ गेमिंग एडिक्शन, देयर इज एन इंटरनेट एडिक्शन, देयर आर सीरियस एडिक्शंस, ओके, दिस आर मोर सीरियस देन एनी काइंड ऑफ ड्रग एडिक्शन। देयर इज अ लॉट ऑफ बिहेवियरल, मेंटल, साइकोसोशियल एंड एजुकेशनल हैजार्ड्स व्हिच आर कमिंग अप बिकॉज ऑफ इंटरनेट एडिक्शन। तो अगर आपका बच्चा इंटरनेट से बिल्कुल भी दूर नहीं हो पाता, इंटरनेट इंटरप्ट करने से वो बहुत गुस्सा करता है, हर बार हर एक मिनट पे उसका ध्यान फोन पे जाता है, या जब फोन हाथ में नहीं होता तो बावला बावला सा रहता है, उसकी नींद में तकलीफ है, उसकी रूटीन में तकलीफ आई है, फैमिली इंटरेक्शन में तकलीफ आई है, स्लीप डिस्टर्ब हो रही है, खाना नहीं खा रहा है, गुमसुम सा रहता है या बहुत गुस्सा करता है, ये सब वार्निंग साइंस है इंटरनेट एडिक्शन की। आप प्रोफेशनल एडवाइस जरूर लें। साइबर बुलिंग, ये पोस्टर आप अपने घर में हर जगह पे रखिए, बच्चे के बेडरूम में रखिए, और आप अपने ड्राइंग रूम में रखिए, जहां एवरीवेयर देयर इज अ इंटरनेट विच इज गोइंग ऑन आप रखो। साइबर बुलिंग इज अ क्राइम, ठीक है। अगर कोई आपको बुली करता है तो सबसे पहले उसको ब्लॉक करो, उसके मैसेज डिलीट नहीं करने हैं, सेव करो एज एन एविडेंस, रिपोर्ट टू द साइबर क्राइम। हर एक सिटी में साइबर क्राइम ब्रांच है, आप उसे रिपोर्ट कर सकते हो। कुछ समझ में नहीं आता है तो 1098 चाइल्ड लाइन पे कॉन्टेक्ट करो, दे विल ट्रेस दिस बुली और उसको बिल्कुल सजा मिल सकती है, ठीक है। सेक्सुअलिटी एजुकेशन, अगेन वेरी बिग टॉपिक, पेरेंट्स क्या कह सकते हैं उसको, एक एक क्वेश्चन था शायद बहुत फास्ट मैंने देखे थे, 11 साल के बच्चे के साथ सेक्सुअल पार्ट्स के बारे में कैसे बात करें। यू कैन टॉक टू योर 3-year-old सन और डॉटर रिगार्डिंग सेक्सुअल पार्ट्स, एंड यू कैन टीच देम हाउ टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स फ्रॉम द सेक्सुअल अब्यूज। सो देयर इज अ होल सेक्सुअल अब्यूज प्रिवेंशन मॉड्यूल फ्रॉम अवर P4P, एंड एनी टाइम यू नो वी मे टेक सच सेशंस विद यू। तो सबसे पहली बात ये समझो, एडोलेसेंट के बारे में अगर हम बात करें तो
you can prepare your child for the sexual development from the pre-adolescent age. बच्चा 9 साल का 8 साल का होता है, काफी बच्चे वैसे भी कुछ बिल्कुल जिसे कहते हैं ऑब्जेक्शनेबल पिक्चर या ऑब्जेक्शनेबल वीडियोस और ऑब्जेक्शनेबल मूवीज और सीरियल्स वगैरह देख चुके होते हैं. आपको लगता है कि आपके बच्चे को सेक्स के बारे में मालूम नहीं, उसे सेक्स के बारे में मालूम नहीं लेकिन सेक्स वर्ड के बारे में जरूर मालूम है. आपको ये वर्ड यूज ही नहीं करना है. आई डोंट से यू यूज द वर्ड सेक्स बट यू यूज द वर्ड्स विच आर साइंटिफिक. रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ओके, आप अपने बच्चे से बात करो कि व्हेन वी ग्रो अप वी आर पासिंग थ्रू द फेज वेयर वी बिकम फ्रॉम चाइल्ड वी ट्रांसफॉर्म इनटू एन एडल्ट. और ये प्रोसेस में मम्मी के डैडी जैसा बॉडी का डेवलपमेंट होता है. वेरियस पार्ट्स जो बेटी आप में नहीं है लेकिन मम्मी में है, वो पार्ट्स ये स्टेज के दौरान होगा. बेटा आप में नहीं है लेकिन पापा में है, वो यहाँ पे डेवलप होगा. लेकिन ये ग्रेजुअली इस तरह से डेवलप होता है स्टेज वाइज, ठीक है. आपकी बेटी में ब्रेस्ट बड पहले डेवलप होगा, फिर अगर ब्रेस्ट बड डेवलप हो गया तो समझ लीजिए वो 2-2.5 साल में पीरियड्स में आने वाली है. आप उसको पीरियड्स के बारे में समझा सकते हैं कि ये दिस इज अ काइंड ऑफ मैच्योरेशन विच यू आर अबाउट टू एंटर इनटू और दिस इज अ नॉर्मल फिजिकल डेवलपमेंट. जब भी ऐसा होता है ये हाइजीनिक चीज रखनी है, मम्मी को बताना है, ये वाले पैड्स यूज कर सकते हैं और सेम चीज कर सकते हैं. सो दिस इज हाउ यू कैन प्रिपेयर योरसेल्फ. सिमिलरली द फर्स्ट साइन ऑफ प्यूबर्टी इन योर बॉय इज अ लिटिल बिट इनविजिबल बट यू कैन ऑलवेज फील. उनके जेनाइटल पार्ट्स जो है उसकी साइज कलर टेक्सचर बदलने लगते हैं, वहां पे एडल्ट पैटर्न हेयर आने लगते हैं. यू कैन इमेजिन नाउ मेरा बच्चा प्यूबर्टी में आ गया. कभी कभी नाइट इमेजेस होते हैं, उससे भी पता चलता है कि भाई ये स्टेनिंग है उसके कपड़े में. नाउ द चाइल्ड इज एंटरिंग इनटू प्यूबर्टी. हां तो ये सब चीजें हैं वो आपको टीचेबल मोमेंट्स देती है. दिस इज द टाइम वेयर यू हैव टू प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर योर ओन चाइल्ड्स एडोलेसेंस. दिस इज द टाइम यू कैन प्रिपेयर योर चाइल्ड टू एंटर इनटू द एडोलेसेंस. आपको कहीं भी दिक्कतें आती है, आप अपने डॉक्टर के साथ बैठ के अपने बच्ची और आप या अपना लड़का और आप साथ में बैठ के, मैं हमेशा पेरेंट्स को कहती हूँ फीमेल का फीमेल को ही समझाओ, मेल का मेल को ही समझाओ. दिस इज अ रॉन्ग मूव. व्हेन यू हैव टू एडोलेसेंट चिल्ड्रन बोथ डिफरेंट जेंडर्स एंड यू वांट टू टीच दैम द रिप्रोडक्टिव हेल्थ, व्हाई नॉट फोर ऑफ यू सिट टुगेदर एंड टॉक अबाउट इट. द फीमेल डेवलपमेंट देयर आर रियली गुड साइंटिफिक वीडियोस फ्रॉम ऑथेंटिक साइंटिफिक साइट्स. Medical atlas are available. There are good libraries which have video atlases, good well-bound picture atlas, where you can sit together and discuss. This will not only help you gain scientific knowledge, but it will break the barrier. Aap khud apne bacche ko, mother and father are the first teachers or first revealer of sexuality to the adolescent. So aap kar sakte hain. Aap apne डॉक्टर की मदद ले सकते हैं और जब आप साथ में बैठ के ये डिस्कस कर रहे हो तो आपका बच्चा ओपनली उसकी सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए आएगा. नहीं तो वो क्या जाएगा, वो सस्ते से मैगजीन्स आते हैं, ऑनलाइन वो विक्टिम्स आते हैं जिसको देख देख के वो टेंशन में आ जाते हैं, मेरी साइज कम है, मेरा परफॉर्मेंस नहीं आ रहा. आप समझ सकते हैं मैं क्या बोल रही हूँ. एंड देन दे विल ट्राई टू यू नो एक्सपेरिमेंट विद दैट. वी हैव सीन मेनी चिल्ड्रन experimenting with such things and landing up with a serious sexually transmitted diseases. So this is how you can give them scientific knowledge about sexuality. Love and attraction. See, this is a phase where crush is common. Unko koi hero heroine ke baare mein, even koi teacher ke liye, ya koi family friend ke liye bhi crush ho sakta hai. Cousin ke liye crush ho sakta hai. This is very common, but this is passing. So if you feel like that, don't laugh at it. It is better if you grab this moment and talk about crush, attraction, real love, marriage, responsible sexuality, pornography and how it is abnormal. What is normal sexual behavior? It is when you become mature and you indulge in to such kind of a behavior with your life partner at a right age.
while pornography is actually what animals do in open. So we are social animals and we have to follow the social rules. These are responsible sexuality. You can have a good literature about it and definitely you can Google them. So sexual abuse prevention hum hi kar sakte hain. Authentic knowledge dijiye. आपके प्राइवेट पार्ट्स को टच करने की किसी को हक नहीं है, चाहे वो बिल्कुल क्लोज रिलेटिव क्यों ना हो, क्योंकि सेक्सुअल अब्यूज नोन पर्सन से ही ज्यादा होते हैं और वो हमारे रिलेटिव भी हो सकते हैं, बिल्कुल क्लोज फैमिली फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सब चीजों का आप वैज्ञानिक हिसाब से उसे बताएंगे, वैज्ञानिक वे में बताएंगे तो डेफिनेटली। और कुछ पर्टिकुलर सिचुएशन आ गई, आप लिफ्ट में अकेले हैं, आप रिक्शा में अकेले हैं, क्या कर सकते हैं। दिल्ली बड़ा सा सिटी है जहां गैंगरेप जैसी पोजीशंस होती है, कोई भी सिटी में होती है आई टेल यू। तो आप ऐसे सिचुएशन के बारे में ओपनली उनसे डिस्कस कर सकते हैं। लीगल साइट्स, लीगल फोन नंबर को उसके फोन में सेव कर सकते हैं। कुछ नहीं मिलता तो 1098 को जरूर बता दीजिए, इमीडिएट हेल्प मिल सकती है, ठीक है। सब्सटेंस अब्यूज में मैं बोलूंगी बहुत ही रैम्पेंट है पूरे एवरीबडी इन दिल्ली। अगर मैं सिर्फ दिल्ली की बात करूं, गर्ल्स एंड बॉयज दे आर इक्वली अफेक्टेड बाय द सब्सटेंस अब्यूज डिसऑर्डर, ड्रग्स, serious kind of drugs, alcohol, and I tell you, cigarette is the gateway. बहुत ज्यादा लड़कियां भी लड़के भी छोटी छोटी उम्र से स्मोक करते हैं और ये ड्रग एब्यूज का चांसेस तब बढ़ जाता है जब हमारे घर में हार्ड ड्रिंक्स होते हैं, हमारे घर में इजिली अवेलेबल सिगरेट्स होती है और हमारे घर से ही ये सब चीज चालू होती है। एंड यू वॉन्ट बी एबल टू स्टॉप योर चाइल्ड बिकॉज यूर सेल्फ आर टेकिंग इट। So always think about your own ways, how you can handle your own affairs without affecting your children. I hope you understand what I say. Substance abuse almost always starts from either of the two places. One, from home, or second, under the pressure of peer pressure, peer group, out of क्यूरियोसिटी। दोनों टाइम शुरुआत होती है आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, कभी कभी पीयर ग्रुप के दबाव में। और दिस ऑल आर गेटवे। आपको मैं दो वार्निंग साइन देती हूँ। पहली, क्यों सब्सटेंस अब्यूज ज्यादा होता है एडोलेसेंस में। सबसे पहला मैंने बताया, इंपल्स बहुत है, जो कहते हैं थ्रिल सीकिंग की चांसेस है और कंट्रोल बिल्कुल नहीं है। दूसरा ये है कि उसको एक बार कोई भी ड्रग्स उसने चख लिया, कर लिया, अल्कोहल, टबेको, एनीथिंग, देन जो ग्रेजुअली जो डी एडिक्शन सेंटर है हमारे ब्रेन में, दैट गेट्स डिस्ट्रॉयड। तो इवन ही बाद में उनको सीरियस काइंड ऑफ कैंसर भी होगा, सीरियस काइंड ऑफ प्रॉब्लम भी होगा, दे वॉन्ट बी एबल टू गेट डी एडिक्टेड। ये बहुत ही सीरियस मैटर है। सो बी वेरी हेल्पफुल टू योर चाइल्ड, आइडेंटिफाई द वार्निंग साइंस। कुछ मूड स्विंग्स मैंने बताया। देखो, आपके बच्चे में थोड़े थोड़े मूड स्विंग्स आना बहुत कॉमन है। कभी वो एकदम गुस्सा करेंगे, कभी वो मूडलेस लगेंगे। पेरी मैश्योर पीरियड में गर्ल्स के मूड स्विंग्स बहुत होते हैं, जल्दी जल्दी रो पड़ते हैं, लेकिन ये शॉर्ट लास्टिंग होता है। जब आपको लगता है ये मूड चेंजेस परसिस्टेंट है थ्रू आउट द डे, इट इज लास्टिंग फॉर एटलीस्ट 15 days, 2 weeks टाइम एटलीस्ट, or there is a lack of interest in the favorite hobby or favorite subject, aap samajh lena, this may be a mental health problem like severe anxiety, severe stress, serious problem like depression. Okay, so this is the time where you at least you take some medical advice. So these are some of the, एक बात समझ लेना, अगर आपका बच्चा बहुत मूडलेस है लेकिन उसके फ्रेंड का कॉल आ गया, आप बोलते हैं कि ये तेरा फ्रेंड का कॉल आया, एकदम से उठ के आ जाएगा और बात करने लगेगा, पूरा मूड ये हो जाएगा, ये है मूड स्विंग। लेकिन आपको अगर वो बोलेगा मम्मा मुझे बात नहीं करनी है, मेरे फ्रेंड को बोल दे मैं घर पे नहीं, और अपने आप को रूम में लॉक करके रखेगा, किसी से मिंगल नहीं होगा,
खाने पीने में डिस्टर्बेंस आएगा. सबसे ज्यादा मैंने बोला लैक ऑफ इंटरेस्ट इन द फेवरेट एक्टिविटी. जब ये होता है सीरियस साइंस. फाइट्स एंड फ्रिक्शन, देखो आर्ग्यूमेंटेशन इज अ डिफरेंट थिंग. बहुत आर्ग्यूमेंट हो सकते हैं, कुछ क्लैशेस भी हो सकते हैं. दिस आर ऑल द नॉर्मल पार्ट ऑफ डेवलपमेंट. गुस्सा भी आ सकता है, लेकिन अगर गुस्से में बच्चा सब पे हाथ उठाता है, दिस इज एग्रेशन. माँ बाप को मारता है, घर की चीजें तोड़फोड़ करता है, छोटे भाई बहन को मारता है, क्रूएल्टी दिखाता है, तो ये सीरियस प्रॉब्लम है. इट कैन बी सम बिहेवियरल इश्यू. इट कैन बी बिकॉज योर चाइल्ड इज अंडर सीवियर स्ट्रेस. और जब ऐसा है तो आप देखो कि स्ट्रेसर्स कहाँ पे है, स्ट्रेस उसको कहाँ से मिल रहा है. वो फैमिली में से हो सकता है, वो एकेडमिक प्रेशर हो सकता है, वो पीयर ग्रुप के रिलेटेड कुछ हो सकता है, वो मीडिया के रिलेटेड, साइबर बुलिंग, पोर्नोग्राफी, सेक्सटिंग, एक्सप्लोइटेशन, ये सब हो सकता है. मीडिया और मे बी रिलेटेड टू सम अदर स्टफ. सो ऑलवेज ट्राई टू फाइंड आउट द स्ट्रेसेस. इफ यू थिंक व्हाट आर द स्ट्रेस, द फीचर्स, हाउ कैन यू आइडेंटिफाई योर चाइल्ड फ्रॉम द अर्ली early warning sign before it becomes very serious. These are the early warning sign. वो बच्चा बार बार हेडेक की कंप्लेन करेगा without any reason. थकान बहुत महसूस करता है, कुछ भी काम में मन नहीं लग रहा है, बार बार सो जाता है, चालू क्लास में भी सो जाता है या नाइट में बहुत लंबे समय जागता है, पेट में दर्द की कंप्लेन करता है. कभी कभी बच्चों के पिंपल्स बहुत बढ़ते हैं, सीवियर बढ़ जाते हैं. बच्चे अस्थमा के या एक्जिमा के पेशेंट है, उनको ये एलर्जिक बीमारियां फ्लेयर अप होती रहती है. दिस इज अ साइन ऑफ स्ट्रेस. मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटी हो जाती है, हैवी पीरियड्स होते हैं या फिर बिल्कुल स्कैंटी पीरियड्स, ये डिस्ट्रेस है. साइकोलॉजिकल एंड बिहेवियरल एस्पेक्ट, बिल्कुल फॉरगेटफुल हो जाते हैं. अभी बोला अभी भूल गए, अभी पढ़ाया अभी भूल गए. लैक ऑफ कॉन्सेंट्रेशन इन द सब्जेक्ट, इन द रूटीन टास्क. आप उसके साथ बात कर रहे हो लेकिन वो खोया खोया लगता है, आपको लगता है मैं इतना सब भूल गई हूँ, उसे कुछ समझ में नहीं आया. या फिर एक्सेसिव एंगर, इरिटेबिलिटी, सोशल विड्रॉल. वो अपने रूम में पढ़ा रहेगा, डिनर टेबल पे आएगा नहीं, आपसे भी मिंगल नहीं होगा, दादा दादी से भी बात नहीं करेगा, फ्रेंड से बात करना भी नहीं चाहेगा. ये फीचर्स ऑफ द डिस्ट्रेस. दिस इज अ वेरी सिंपल डिस्ट्रेस break cycle which I'm going to share with your principal. This you can post anywhere, keep with you. Very very simple tips: healthy lifestyle, how to take care of mental health, how to work as a team together, family as a team, and how to do relaxation. Pura saath mein karo. There are really very good yoga and meditation online classes free of charge for the families, for the teenagers, for the younger children. From the Nimhans. I will share the link if you want. Okay? So, at the end, मैं हमेशा कुछ कहती हूँ. ये बातें मैंने बहुत ही एक्सपीरियंस की है. अगर डॉक्टर हसमुख भाई हमारे साथ है तो उन्होंने मेरे से कभी सुनी भी होगी ये बातें. मैं हमेशा पेरेंट्स को कहती हूँ कि पेरेंटिंग इज अ काइंड ऑफ मेलोडी. आपके बच्चे के साथ हार्मनी करना है. इट रिक्वायर्स सूरमई संगीत. हम सूरमई संगीत कैसे बजा सकते हैं? जब हमारे साथ सूर्य, जो सात सूर है हमारे, वो परफेक्ट होते हैं. तो हमारे पेरेंटिंग के सात सूर कौन से हैं? ये सातों सूर ऐसे सबसे चालू होते हैं. वहां पे सरे गम प है, यहाँ पे सब स है. संस्कार, हम अपनी फैमिली वैल्यूज, जो बच्चे संस्कार, हमारे भारतीय बच्चे एक ही चीज में सबसे अलग है और वो संस्कार के, ठीक है, हमारे संस्कार. संवाद, ओपन चैनल ऑफ कम्युनिकेशन. समय, योर अनडिवाइडेड टाइम, क्वालिटी एज वेल एज क्वांटिटी टाइम विथ योर चाइल्ड. दिस इज द ट्रेजर. ये इन्वेस्टमेंट है आपके बच्चे के लिए. स्वास्थ्य, उसकी फिजिकल, मेंटल और साइकोसोशियल एज वेल एज रिप्रोडक्टिव हेल्थ का ख्याल आप ही रख सकते हैं. शिस्त, जैसे मैंने बोला, डिसिप्लिन. इट्स नॉट अ काइंड ऑफ शिक्षा, इट इज सम काइंड ऑफ शिस्त. जो शिस्त कैसे करना है, रूल्स कैसे बनाना है, वो हमने डिस्कस किया. सुरक्षा,
हाउ कैन यू कीप योर चाइल्ड. आपको बबल बेबी नहीं बनाना है क्योंकि बबल विल नो वेयर गो. आपको क्या करना है, उनको सेफ रखना है सब्सटेंस एब्यूज से, सेक्सुअल एब्यूज से, रैश ड्राइविंग से, रिस्ट्रिक्टिंग बिहेवियर से, मीडिया से प्रोटेक्ट करना है. और फाइनली सबका राजा स्नेह, अनकंडीशनल लव. व्हाई डू वी लव अवर चिल्ड्रन? बिकॉज दे आर गुड लुकिंग, बिकॉज दे आर परफॉर्मिंग वेल, बिकॉज दे आर टैलेंटेड. नो, दे आर अवर चिल्ड्रन. वी नो देम एज सच, वी लव देम एज सच. दे आर अवर ओन what you can say is progeny. Whatever we do for them. So we love our children unconditionally. और इसलिए मैं हमेशा parents को बोलती हूँ कि if you love them, show it. क्योंकि this is the age where they need your warmth shown very well, overtly. आपके action में, आपके behavior में, आपके communication में, show your love and be a role model. So finally, there are three L. Love unconditionally, provide them a limit, good rules, and latitude. What is latitude? Help them inculcate their own values, flourish their own personality, let them express their views. There is a question, mera bachcha class mein jawab nahi deta, video off karke rakhta hai. Bahut sahi baat hai aapki, kyunki jab bachche ko ghar mein bolne ka chance nahi hai, where do they express their views first? They start expressing their views first in at home, in the known environment, in the protective environment of the family. Let them express their idea. Don't push them. Chup mat karo unse, baat karo. Huh? So, latitude is let them develop their own personality. Let them develop their own ideas, let them express their own ideas. So, friends, this is the book which I was talking about, How to Take Care of Your Child During COVID Times, a very good book from UNICEF as well as Childline. These are some very good safety informations online available for the next safety. And finally, मैं हमेशा पेरेंट्स को ये भी कहती हूँ कि आपका बच्चा कितना भी बड़ा हो जाए, साइज में, उम्र में, आप खुद भी, आपके पेरेंट्स होंगे तो आपने फील किया होगा, कोई भी टाइम पे हम अपने पेरेंट्स के लैब में जरूर जाना चाहेंगे. सो प्रोवाइड देम लैब बाय लर्निंग एडोलेसेंट पेरेंटिंग. थैंक यू. थैंक यू मैम. Deeply grateful for that very effective and informative session. It was indeed very knowledgeable and inspiring. Dear parents, I'm sure you all must have reaped benefits from that extensive guidance and amazing tips provided to you by ma'am. Deep gratitude once again, ma'am. May I now request our esteemed headmistress, ma'am, Ms. Sunita Rajiv, to add further with her inspiring words and express her words of thanks. Dear parents, you must be aware, ma'am herself is also very passionately working for the cause of child protection by counseling parents, teachers, and students too. Ma'am, please do share some words from your end too. Thank you, Manju ma'am. My pranam to you, Sushma ji. Today, S for Sushma and I am S for speechless. Practically, the reservoir of knowledge starting from understanding the development in adolescent years to the uncomfortable zone where, you know, we mostly avoid talking, asking, discussing the questions, and with effortless ease the way you have done it. And being a music lover, I can relate to it. Aapne jaise sangeet ki baat ki aur jo saat swaron ka aapne uska jo vivechan kiya hai ma'am, तो मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा. आई थिंक आज हमारे जितने पेरेंट्स यहाँ पर हैं, आपने कितनी अद्भुत तरीके से ये सिखा दिया है कि हमें इस किशोर अवस्था से गुजरते हुए बच्चों को उसी तरह से अपने हाथों से संभाल के निकाल लेना है जैसे आंधी में से ईश्वर अपने हाथों से फूलों को संभाल लेता है. तो आई थिंक आई मीन नो वर्ड्स टू स्पीक. आई हैव एंड सर हैव बीन एक्सचेंजिंग वन मैसेज. शी इज सो एक्सीलेंट. And I think we are so fortunate. The entire gathering is feeling just one thing. हम सब ने कुछ बहुत अच्छा किया होगा जो आज नसीब में आपका वक्तव्य सुनने को मिला सुषमा जी.
I think most of the questions have been answered, if I'm not wrong. And if some are left, we'll definitely post them to you and maybe trouble you once more. And my profound, from my heart, the thanks comes from my heart. The voice is mine, but the echoes are of all the parents here. And I must say, humne aaj bahut sabak seekhe hain. और एक सिर्फ एक क्वेश्चन एक जो मुझे बड़ा डिफरेंट सा लगा, अगर आप सिर्फ उस पर दो मिनट और दे दें कि स्पिरिचुअल जो आपने बात की उसको हम कैसे और टच कर सकते हैं बस उतने में, एंड देन वी जस्ट प्रोसीड एंड विल एंड द सेशन बिकॉज इट्स बिकम अ लॉन्ग लॉन्ग टाइम यू बीन टॉकिंग. सर विद योर परमिशन कैन वी जस्ट टेक वन क्वेश्चन दैट आई थिंक आई वाज नोटिंग इन द चैट. Yes, of course, please. Ji, ji, Sushma. Sir, actually, I'm very happy that this question came up. Because this is where I try to, you know, talk the most majority of the time. Because this is where I'm passionate about. Majority of the time, we are, you know, forgetting or maybe missing somewhere to inculcate this skill in adolescence. Actually, when for past 35 years, when I was working with adolescents, I have seen thousands and thousands of adolescents, and I have noticed this thing that they have a really, really, what you can say, they are the raw material. They are the raw material to solve the seeds of spirituality. And they are so much, what you can say is that this is so much fertile a soil, a very simple way of seesawing that you are going to get amazing reaps, amazing yield. Okay, so parents kya kar sakte hain? Do cheeze. Sabse pehle hamesha dhyan rakhna ki bachcha sunte kam hai, observe zyada karte hain, dekhte zyada hamesha. To hum kya bolte hain isse zyada क्या करते हैं उसके ऊपर उनका पूरा ध्यान रहता है. तो विथ एवरी सिचुएशन, तो एक सिंपल टिप्स आपको बताऊंगी. पहली सिंपल टिप है, मेक प्रेयर अ रूटीन इन योर फैमिली लाइफ. जो पेरेंट्स, जो फैमिली साथ में प्रे करते हैं, दोज हु प्रे टुगेदर स्टे टुगेदर. तो दिस इज द रूल, एंड आप जरूर जरूर ऑब्जर्व करेंगे, ये मेरा सालों का अनुभव है. दूसरा है कि कोई भी चीज आप धार्मिक, हम लोग कभी रिचुअल्स करते हैं, दिस आर नॉट रॉन्ग, दिस आर गुड स्टफ, फास्टिंग करते हैं वो साइंटिफिकली भी अप्रूव है, लेकिन फास्टिंग का स्पिरिचुअल बेस क्या है वो बच्चों से डिस्कस करो. आज है एकादशी का फास्ट, बेटा फास्ट का मतलब क्या है? फास्ट है जो हम बुरी चीजों से अपने आप को जितने ज्यादा दूर रख पाए उतना रखना है. फास्टिंग मींस स्टेइंग अवे फ्रॉम रॉन्ग थिंग एंड स्टेइंग क्लोजर टू द हायर अथॉरिटी, यानी जितना टाइम हो सके उनका ग्रेटिट्यूड करो. जो आज मिला है हमें, जो घर, तंदुरुस्त शरीर, पेरेंट्स, फैमिली, एजुकेशन, अच्छी स्कूल, अच्छे टीचर्स, कुछ भी मिला है, 1, 2, 3 काउंट करो. I am hurt from my bottom of the heart. I am grateful to God for giving me this opportunity, this sweet family, the parents. Count karo. Aur bachcho ke saath count karo. Every day at night time, if you do this, this is attitude of gratitude. And if you inculcate such lifestyle in your family, I am sure the divine vibrations are attracted to such family. This is a lot of scientific research is going on. We lost your voice, ma'am. Come again, please. I think there's some connectivity issue. Lavi can connect. Meanwhile, sir, would you like to conclude? And just, you know, share your thoughts, because we have really assimilated a lot today. Indeed, no doubt about it. I was reading through all the comments which were coming regularly and the applaud which was pouring in regularly. I'm sure that it has been enlightening. And just as Dr. Sushma was talking about that, however big we may become, we are always children to our parents.
And same way, our children, they also look up to us with that comfort. And when I talk to children, I'm sure every child and every parent has heard this, and my team has heard it. The only thing which I tell children, I said, there are two people in this world who are always going to support you, come what may. And that is the unconditional love, which was very well established here. So have faith, because they are your real well-wishers. Don't try to move away from them. And of course, for parents, it is essential that we show that unconditional love to our children, because that is the only thing which builds the bond and which is the center of our universe. So that is a great message, beautifully put up. And I'm sure that the kind of parents which we have, they are already practicing a lot of things, because we see the upbringing of children, we see its reflection in their day-to-day life, in their conduct. However, yes, parenting challenges of parenting will remain lifelong. And then for each one, when there is a problem, there is a solution also. And there is no common solution. For every problem, there comes a unique solution. So in our journey, we have to find that solution. We have to enjoy this journey, the beauty of this journey, and let the bond remain as strong as possible. So Sushma ji, I honestly have no words to कॉम्प्लीमेंट यू कि ये आपने जो अपने जीवन की रिसर्च का सार इतने सरल शब्दों में और इतने कम समय में हम लोगों को उसका लाभ दिया है, उसके लिए हम आपके बहुत बहुत आभारी हैं। थैंक यू सो मच, थैंक यू। आई थिंक बस दो मिनट के लिए मुझे कुछ याद आ रहा है, एक स्टोरी है जो मैं पेरेंट्स को कहना चाहती हूँ। जब स्पिरिचुअलिटी की बात आई तो एक बच्चा था, वो अपने फैमिली के साथ हर वेकेशन में अपनी नानी के घर जाता। अब ये बच्चा जो है एवरी टाइम वेकेशन में 15 दिन के लिए अपनी नानी के घर जाता था पेरेंट्स के साथ ट्रेन में बैठ के, और फिर वापस 15 दिन में आ जाता था। अब ये बच्चा टीनेजर हुआ तो एक दिन वो कहता है पेरेंट्स को कि मम्मी डैडी, इस बार मैं अकेला जाऊं तो, मैं अब बड़ा हो गया हूँ तो लेट मी गो अलोन। अब पेरेंट्स के बीच में थोड़ा सा डिस्कशन होता है एंड देन दे डिसाइड कि चलो कोई बात नहीं, वो एक्सपेरिमेंट करना चाहता है, इस बार हम करेंगे, बिकॉज दे वर पॉजिटिव पेरेंट्स। अब देखिए क्या हुआ, बच्चा एज यूजुअल हम देखते हैं, हम सब पेरेंट्स हैं, हम जानते हैं हमारा क्या होता है। अब बच्चे को हम छोड़ने गए, वो फिर एवरी मिनट द सेम इंस्ट्रक्शन, बारी के बाहर हाथ मत निकालना, अपना हेड मत निकालना, है ना, स्ट्रेंजर से बात मत करना, वो एक ही चीज है। एक बच्चा बोलता है हाँ हाँ मैंने सुन लिया, हाँ हाँ मैंने सुन लिया। फिर जैसे विसल चली, सिग्नल हुआ, तो फादर ने उसके हाथ में एक चीट दे दिया और धीरे से बोला कि बेटा एंजॉय योर जर्नी, लेकिन अगर कहीं भी आपको बहुत स्ट्रेस लगे, टेंशन लगे, तो ये चिट्ठी खोल के पढ़ना, तब तक आप ये चिट्ठी मत खोलना, ओके? नाउ जर्नी स्टार्ट हुई। पहले तो बच्चे को बहुत मजा आने लगा, वो बाहर से खिड़की से देखता था, नए नए सीन थे ये वो। फिर कुछ स्ट्रेंजर्स आने लगे, नए नए कंपार्टमेंट में कुछ लोग जाते थे, नए भी आते थे, कुछ स्कैरी लोग भी दिखाई दिए जो उनको पूछ करके अपनी जगह लेके बैठ गए, ये भी होता है। तो देन ही स्टार्टेड बिकमिंग यू नो अ लिटिल afraid of what was happening over there, scared him. धीरे धीरे, फिर धीरे धीरे इतना बड़ा कि वो उसकी आंखों में थोड़े पानी आने लगे, अरे माय गॉड मैंने ये क्या कर दिया, मैं अकेले जाने के लिए क्यों हिम्मत की। फिर उसे एकदम याद आएगा कि चलो एक काम करता हूँ, मैं मेरे पापा ने चिट्ठी जो दी है, लेट मी हैव अ लुक दैट। उसने खोल के वो चिट्ठी पढ़ी, वो चिट्ठी में एक ही सेंटेंस लिखा था, डोंट वरी आई एम इन द नेक्स्ट कंपार्टमेंट। Oh. you can imagine, this is positive parenting, and this is what God is to us. This is what God is to us. तो ये अगर हम बच्चे को समझाते हैं तो इससे ज्यादा स्पिरिचुअल लर्निंग की जरूरत है ही नहीं, बस एक ही स्टोरी समझाओ, स्पिरिचुअल लर्निंग हो जाएगा। एंड दिस इज वेयर आई बिलीव। थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी द अपॉर्चुनिटी। This is a master stroke of Dr. Sushma. Yeah, thank you. And all the parents are going to remember this, that we have to be in the next compartment. Absolutely. So we are there. This journey, yes. I think you summed it up so beautifully.
conveying my thanks to you once again, ma'am, and thank to all the esteemed parents who are the special guests of today, because all this has been arranged by our principal, Mr. Sanjay Yadav, just for our parents, because no one has to be left behind. And that is a thought he has in his heart. And let me assure you, parents, this is only the first one. More to come on a regular basis. So, ijazat lete hain Sushma ji aapse. Thank you, sir. Sanjay sir, with your permission. Thank you so much. In the end, I extend my gratitude to our resource person, Dr. Sushma, our principal sir, Mr. Sanjay Yadav, and headmistress ma'am, and all the parents for making this session very viable and constructive. Thank you once again to all. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. God bless you, parents. I hope it was fruitful. And we'll be waiting for your feedback. We'll be sending you a feedback form. You can definitely write more there. And as I promised you, sir is on the job and he's already decided how it is going to be on intervals. And you'll be getting more and more thanks for joining, because it becomes a success only because you join. Thank you so much. Ma'am, should I end this session now? Yeah, you can end it. Thank you, ma'am. Thank you very much. Thank you. God bless you. Ma'am, take care.